Good morning, church, all those who are watching online and all those who are in the church. Today is the day of the Lord. That's the reason we are in the church, to celebrate the Lord's Day. This is the day when, as a collective family, we come, we praise and honor Him who is in the heaven and who looks at you in the secret and rewards you according to His riches and glory. So we'll take a Psalms from chapter 34, verse 5 to 10, which says, "They look to him and were radiant, and their faces were not ashamed. This poor man cried out, and the Lord heard him and saved him out of all his trouble. The angel of the Lord encamps all around those who fear him and delivers them. O, taste and see that the Lord is good. Blessed is the man who trusts in him. O, fear the Lord, you his saints. There is no want to those who fear him. The young lions lack and suffer hunger, but those who seek the Lord shall not lack good thing." Those who seek good things shall not lack anything. When you are in the church, your mind should not wander, your heart should not be on things which God has not kept for you. When you are in the church, your mind, your heart, your soul, the emotion should be attached to Him, the Father, Son and the Holy Spirit, who looks on you, and is when His presence is in the church, you should not wander, you should not think about anything else which is going inside your heart or what you want to do. It just, your focus is just Jesus and just Jesus. All those who are also even watching and online, you should be ready, because today is the day of the Lord. You should be ready. Even though you're watching from home, even though you're sitting at home, remember that today is the Lord's day. Today is when you come, you give your praise, you give your worship to the Lord who blessed you, who saved you, and who is the reason for your salvation. You should be one ready, prepared, coming before the Lord, or even all those who are in the church. You should make your heart prepared, because you are here to serve and praise the Lord who is in heaven. And only one Father who saved you the whole way, who protected you the whole way. He gave you what you wanted. He gave you all your necessities. Do not forget that. When you prayed, He gave His ear to you. When you asked, He opened the door and answered your prayers. Son Jesus Christ, that He may feel you more. It doesn't matter who is looking at you or what is going around, but when you are connected to the Lord, He will guide you, He will lead you, and His blessings will be upon you. You need to get connected with the Holy Spirit. You need to get connected to Son the God and Jesus. Jesus the Son, Father the God. You need to be always concentrated on Him who watches you day and night, who is there with you, who guides your steps, gives you wisdom, and who gives you everything that you need. So let us pray and ask God that when we praise, when we worship, His blessings will be upon us. That our sight will not be wavered, our faith will not be wavered from His face. That we will concentrately look on Him. It doesn't matter what is going around us, what the situation is in our lives or in my life. But it's all about Jesus, that we come on this day, we praise Him, we worship Him, for He needs to be glorified.
closer to Him and let His will be done in our life. Lord Jesus, I give this time into Your hands, Abba Father. Heavenly Father, we come into Your hands, Jesus. Oh Holy Spirit, You take complete control on each and everything, Master God. Heavenly Father, people who are coming, Master God, let them come with true spirit and true heart, Master God, to worship and praise You, Jesus. There is none like You, Father God. Heavenly Father, all the praise and worship I surrender into Your hands, Master God. Heavenly Father, when the choir sings above, Father, that your face will be revealed, Master God. Your presence will flow, Jesus. Heavenly Father, take complete control of each and everything, Master God. Be in control of each and everything, Master God. Heavenly Father, help the people to reach on time, Master Jesus. Heavenly Father, wherever they have been stuck, Jesus, You release the way, God. Release them, Master God, and help them to reach safe and sound in Your presence, Master God. Heavenly Father, You take complete control, Lord. Heavenly Father, there should be no disturbance during the whole service, Master God, Jesus. Let Your presence, let Your wisdom, let fear of the Lord abide in us when we praise and worship You, Master Jesus. You take complete control, Lord. In Jesus' name I pray. Amen. Hallelujah. जब अलीशा बोल रही थी साम्स 34 और ये सेम वचन आज सुबह मैं भी पढ़ रही थी, तो ये प्रभु का कार्य है कि ये वचन कंफर्मेशन है। हालेलुया, प्रभु इस तरह अपने लोगों से बात करता है। हालेलुया, आइए हम उसकी आराधना करते हैं। आइए हम अपने आंखों को बंद करते हैं इस समय, अपने हाथों को उठाते हुए स्वर्ग की और उसकी आराधना करते हैं। प्रभु का वचन कहता है, जहाँ दो या तीन मेरे नाम पर इकट्ठा होते हैं उसकी उपस्थिति वहां पर होती है, और आज प्रभु की उपस्थिति हमारे मध्य में है। हालेलुया, हालेलुया, थैंक यू जीसस, वी वर्शिप योर नेम, वी गिव यू द ग्लोरी मास्टर, लॉर्ड योर नेम इज ग्रेट ओ फादर लॉर्ड, यू आर द ग्रेट आई एम ओ फादर लॉर्ड, वी वर्शिप योर नेम ओ फादर लॉर्ड, यहोवा रफा लॉर्ड, वी गिव यू द ग्लोरी मास्टर लॉर्ड, तेरे जैसा कोई नहीं है प्रभु लॉर्ड, तू ही आदि और अंत है, अल्फा और ओमेगा तू है लॉर्ड, हम तेरी स्तुति करते हैं लॉर्ड, इस सुबह के समय हम तेरी आराधना करते हैं प्रभु, तेरे नाम को जय जयकार करते हैं लॉर्ड, तेरे नाम को ऊंचा उठाते हैं प्रभु, तू बढ़ता जाए प्रभु, तू अंधेरों में रोशनी बनकर हमारे जीवन में आता है प्रभु, यू आर द लाइट ऑफ द वर्ल्ड ओ लॉर्ड जीसस, वी ग्लोरीफाई योर नेम ओ लॉर्ड जीसस, लॉर्ड तेरे जैसा कोई नहीं है प्रभु। आइए कली से अपने मुंह खोलकर उसकी आराधना करते हैं इस समय पे, भले ही हम यहाँ पर कुछ लोग हों बट प्रभु की उपस्थिति यहाँ पर है। आइए हम उसकी आराधना करते हैं, उसके नाम की जय जयकार करते हैं कि उसने पूरा हफ्ता हमें संभाला है, उसने पूरा हफ्ता हमें संभाल के रखा है, उसकी महिमा करते हैं, उसका धन्यवाद करते हैं। थैंक यू जीसस, थैंक यू फादर लॉर्ड, थैंक यू मास्टर लॉर्ड, वी गिव यू द ग्लोरी फादर लॉर्ड जीसस, सो रमा शखरिया राला खरा मंदिरिया राला रमा, ओ रमा शखरा लरिया खंडोरो लोरिया मक्सखरिया रंदरा ला रमा। Thank you, Jesus. Thank you, Father, Lord. We exalt your name, O Father, Lord. Let you increase and we decrease, O Father, Lord, Jesus. Let your name be glorified, O Lord, Jesus. The God of Abraham, Moses, and Isaac, we worship your name, O Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father, Lord. Thank you, Master, Lord. Thank you, Father, Lord, Jesus. Thank you, Jesus. Jesus, Lord. Lord, तुम सा कोई नहीं है प्रभु इस दुनिया में, Lord, तू ही हमारा सब कुछ है प्रभु, तू ही आदि और अंत है प्रभु, Thank you, Lord Jesus. Yes, Lord. कहीं नहीं अब है बुरा यकीन तुम सा कहीं नहीं तुम सा कोई नहीं तुम सा कहीं नहीं
जीवन में कुछ याला बनकर आया है प्रभु लॉर्ड, तू नहीं तो हम कुछ नहीं है प्रभु, तेरे सिवा हम कुछ नहीं कर सकते लॉर्ड,
तू ही हमारी मंजिल है, तू ही हमें राह बताने वाला परमेश्वर है लॉर्ड। लॉर्ड तेरे जैसा कोई नहीं है। आइए कली से अपनी मुंह खोल कर उसकी आराधना करते, ये समय अपने आप को हम समर्पण करते यीशु के हवाले। आइए हम अपने मुंह खोल कर उसकी आराधना करते। लेट अस सरेंडर एवरीथिंग दैट वी हैव टू आवर लॉर्ड जीसस क्राइस्ट। ओ थैंक यू फादर, थैंक यू जीसस, ओ लॉर्ड, थैंक यू लॉर्ड, देयर इज नन लाइक यू फादर लॉर्ड। Lord, we cannot do anything without you, Lord Jesus. Lord, we praise your name, O Father, Lord. We praise your name, O Father, Lord Jesus. Lord, wherever we go in this world, O Lord, we cannot find the happiness that we have in your presence, O Father, Lord Jesus. The joy that is there in your presence, Lord, we cannot find it else anywhere, O Father, Lord Jesus. Oh, thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Master, Lord. We give you the glory, O Lord. Thank you, Jesus. Mandiron mein tu roshni hai. Aye, is cheez ko hum apne life mein proclaim karte rasta bhi hai. Tu hai jahan, tu hai jahan, na kuch kami hai. Tera hi naam zindagi. भी है तू है जहाँ न कुछ कमी है तेरा ही नाम जिंदगी। आई अपने हाथों उठा करते प्रभु। लॉर्ड तू सब कुछ हम तेरे हाथों में सौंपते हैं लॉर्ड। लॉर्ड स्टार्ट से लेके एंड तक लॉर्ड यू बी विद अस एंड यू गाइड अस अ लॉर्ड। लॉर्ड जीसस एवरी प्रेज एवरी वर्शिप ओ लॉर्ड जीसस वी सरेंडर इट इनटू योर हैंड ओ लॉर्ड। हर एक स्तुति हर एक आराधना हम तेरे हाथों में सौंपते हैं लॉर्ड। तू बढ़ता जाए और हम घटते जाएंगे लॉर्ड। लॉर्ड जो कोई भी आ रहा है प्रभु उनकी तू रक्षा कर लॉर्ड। Bring each and everyone safe to the house of God, O Father, Lord Jesus. Thank you for everything. The rest of the time, we surrender into your hand, O Lord. आगे का हर एक समय हम तेरे हाथों में सौंपते हैं। यीशु मसीह के नाम से मांगते हैं। Amen. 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 Hallelujah. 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 ये Hallelujah actually और अच्छा हो सकता है, right? हम प्रभु के भवन में आए। Hallelujah. As we know, today we are celebrating Youth Day. तो मुझे और अच्छा लगेगा अगर सारे youth जो जवान हैं, I believe everyone are young over here. Yes. Hallelujah. Donald brother, are you young? आप जवान हो, right? Donald brother. Yes. तो आप, I am जोरदार यीशु मसीह का ताली बजाते हुए इस समय पे कहते Hallelujah, प्रभु तेरी स्तुति हो। I am एक वचन पढ़ते हैं। Psalms chapter 122
which says, I was glad when they said to me, let us go into the house of the Lord. Amen. कोई हिंदी में पढ़ेगा? जब लोगों ने मुझसे कहा कि हम यहोवा के भवन को चले, तब मैं आनंदित हुआ. Are you happy today? Yes. Are you happy today? Are you seriously happy today? Yes. So, why are you happy today? Because we are in the house of the Lord. And that is the happiness. Today, let us rejoice and let us sing to glorify His name. आज जब अलीशा जब 34 Psalms chapter 34 पढ़ रही थी, and it also says, क्योंकि ये वचन हम लोग दो हफ्ते पहले हमारे फैमिली प्रेयर में हम लोग ये Psalms 34 पढ़ रहे थे, and we were discussing the happiness that David wrote in that Psalms, which says, and which one of the words that I liked it, Oh magnify the Lord with me and let us exalt His name together. Here David is saying, David is not alone worshipping the Lord, but he's taking the people together and he's worshipping the Lord, he's exalting the name of the Lord. So today we are gathered in this place to worship His name in one accord. It's not alone, it's not Sharon or it's not Shruti, it's not William, but worshipping the name together and exalting His name together. Hallelujah! Aiyam apne haath laaye sare ke sare log. खाना भी खा कर आया, ब्रेकफास्ट कर कर आया. सो लेट अस रिजॉइस, ऑल द पीपल हु आर वॉचिंग अस ऑनलाइन टुडे. सो लेट अस रिजॉइस एंड लेट अस सिंग दिस सॉन्ग विद जॉय, बिकॉज़ वी आर इन द प्रेजेंस ऑफ द लॉर्ड. तेरे साथ साथ हम तो चलते रहे, तेरे हाथ हाथ हम तो थामे रहे, हम तो चलते रहे, तेरा हाथ हाथ हम तो थामे रहे. चाहे जहां भी हम जाएंगे, यीशु का नाम हम ले जाएंगे. हम सब एक होकर बोलेंगे, खुशियों से शोर मचाएंगे. हंगामा हो रहे, जश्न मनाए, यीशु मसीह की जय. शोर मचाएंगे.
जश्न मनाए, तेरे साथ साथ हम चलते रहे, तेरे साथ साथ तेरे हाथों को हम थामे रहे, हम कहीं पर भी जाए हम यीशु का नाम ले जाएंगे। हालेलुया। आई वॉन्ट सियाना टू कम ओवर हियर बिकॉज शी वॉज डूइंग अ गुड एक्शन। तो हम आप सब सुबह के टाइम पर हम लोग एक्शन करेंगे, थोड़ा वार्म अप करेंगे। हालेलुया। हम यहाँ पर सिर्फ बल्कि प्रभु की स्तुति करने आए, तो हमें आनंद से उल्लास से नाचते गाते हुए करना है। जोर से बोलिए हालेलुया। हालेलुया। और जोर से हालेलुया। हालेलुया। आपकी आवाज बाहर तक जाना चाहिए और बाहर के लोग अंदर आना चाहिए। हालेलुया। ओके। तेरे साथ साथ हम तो चलते रहे, तेरा हाथ हाथ हम तो थामे रहे, तेरे साथ साथ हम तो चलते रहे, तेरा हाथ हाथ हम तो थामे रहे। चाहे जहां भी हम जाएंगे यीशु का नाम हम ले जाएंगे, हम सब एक होकर बोलेंगे खुशियों से शोर मचाएंगे, हंगामा हो में जश्न मनाए यीशु मसीह की जय गाए, हंगामा हो में जश्न मनाए यीशु मसीह की जय गाए, हंगामा हो में जश्न मनाए यीशु मसीह की जय गाए, हंगामा हो में जश्न मनाए यीशु मसीह की जय गाए। सीटी बजाओ और ताली बजाओ, चुमो नाचो और आवाज उठाओ, सीटी बजाओ और ताली बजाओ, चुमो नाचो और आवाज उठाओ। Yeshua Messiah,
मैं सिर्फ थोड़े लोग को देख रही हूँ झूमते और नाचते हुए। अरे आप प्रभु के भवन में तो क्या शर्माना, कौन देख रहा है आजू बाजू? बाजू वाले को कहो कि कोई नहीं देख रहा है, सिर्फ प्रभु देख रहा है और मैं प्रभु के लिए नाच रही हूँ आज। हालेलुया। तो सारे मिलकर झूमो और नाचो, ऐसे करना है सबको। सब कुछ संभालेंगे, यीशु आप रहेंगे साथ, हम कभी ना
यीशु सब कुछ संभालेंगे, आप सब कुछ संभालेंगे, यीशु सब कुछ संभालेंगे, यीशु आप रहेंगे साथ, हम कभी ना होंगे निराश, यीशु आप रहेंगे सब कुछ संभालने वाला परमेश्वर है, वो युगान युग आपके साथ रहने वाला परमेश्वर है। हालेलुया, वो सब कुछ संभालने वाला परमेश्वर है। आइए इस समय अपने आंखों को बंद करते हैं, आइए हम जिस तरह अपने इसकी स्तुति की, आइए उसी तरह अपने आंखों को हम बंद करते हुए, अपने हाथों को स्वर्ग की ओर उठाते हुए, अपने मुंह को खोलकर उसकी आराधना करते और कहते आप सब कुछ संभालेंगे प्रभु, हमारी सारी चिंता, हमारी सारी तकलीफें, हमारी बीमारी, हमारे प्रॉब्लम्स, यू विल हैंडल इट ओ फादर। थैंक यू लॉर्ड जीसस, थैंक यू लॉर्ड, थैंक यू मास्टर लॉर्ड, वी गिव यू द ग्लोरी फादर लॉर्ड, थैंक यू जीसस, थैंक यू मास्टर लॉर्ड, तेरे और प्यार से, तेरे और सामर्थ से तू हमें भर दे लॉर्ड। ओ तेरी आराधना करते प्रभु, तेरी आराधना करते, तू योग्य परमेश्वर है, तू स्तुति के योग्य परमेश्वर है लॉर्ड। ओ हम तेरी स्तुति करते हैं प्रभु, तेरी आराधना करते हैं लॉर्ड, हियर वी आर लॉर्ड जीसस टू वर्शिप योर नेम ओ फादर लॉर्ड। ओ रामा शिखेरिया रा खंदरा ला रामा खरी ओ रो लो रो मंदिरिया रा ला ला रामा, द लॉर्ड हु वाज विद डेविड, ही इज द सेम गॉड हु इज विद अस। ओ थैंक यू लॉर्ड जीसस, थैंक यू फादर लॉर्ड। Oh, we glorify your name. Your name is Emmanuel, the Prince of Peace, oh Father Lord. You are the great I am, oh Lord Jesus. Oh, we worship your name, oh Lord Jesus. There is none like you, oh Lord. Aye, kalise isme apne muh khol kar uski aradhna karte hain. Oh, thank you, Lord Jesus. We worship your name, oh Lord. Tere aur pyar ke prabhu se, tere aur pyar se, aur samajh se tu hame is samay bhar de. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. We need you. We need you, Lord Jesus. Oh, we welcome you, Holy Spirit, in this place, oh, Father, Lord Jesus. Oh, hum tera swagat karte, Pavitra Atma. Tu hamare beech mein aa. Oh, thank you, Jesus. Hume tu bhar de, Lord. Tere aur samajh se tu hume bhar de, Prabhu. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Lord. We worship your name, oh, Lord. Oh, Rama Shakariya Rala Rama Khandara Lariya Rala Rama. O Rama Sakara Liri Riri Kiri Arama Mankandori Arala Rama. Thank you, Jesus. Thank you, Father, Lord. We glorify your name, oh Jesus. Oh, thank you, Jesus. Thank you, Master, Lord. Oh, we worship your name. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. O Rama Sakandari Akala Rama Shri Riri Kiti Roroma. Thank you, Jesus, Lord. Oh, we worship your name. चाहता हूँ
worship you with all of my heart,
ले और मैं दौड़ूंगा, तुझे ढूंढता हुआ, तुझे चाहता हुआ, मुझे खींच ले और मैं दौड़ूंगा। ले चल मुझे, ले चल मुझे, तू है जहां, ले चल मुझे तेरे सिंहासन के पास, ले चल मुझे, ले चल मुझे, ले चल मुझे, तू है जहां, ले चल मुझे, ले चल मुझे, ले चल मुझे तेरे सिंहासन के पास, ले चल मुझे तेरे पवित्र स्थान में, तू मुझे ले चल, तुझे तुझे देखना मैं चाहता हूँ, हर घड़ी हर पल मुझे ले चल, तुझे देखना मैं चाहता हूँ, हर घड़ी हर पल तुझे ढूंढता हुआ, तुझे चाहता हुआ, मुझे खींच ले और मैं दौड़ूंगा, चाहता हुआ मुझे खींच ले और मैं दौड़ूंगा। जैसे जैसे हिरनी पानी के लिए प्यासा, मैं भी हूँ तेरे लिए। आई आई समय हम कहते हैं जैसे हिरनी पानी। Lord, we are thirsty for you today, Lord Jesus. Touch us, Father Lord, do me chule prabhu tere liye, jaise hirni pani ke liye pyaasa, main bhi hu tere liye, jaise hirni pani ke liye pyaasa, main चाहता हुआ, मुझे खींच ले और मैं दौड़ूंगा, तुझे ढूंढता हुआ, तुझे चाहता हुआ, मुझे खींच ले और मैं दौड़ूंगा। चल मुझे, ले चल मुझे, ले चल मुझे, ले चल मुझे, ले चल मुझे तेरे सिंहासन के पास, ले चल मुझे, ले चल मुझे, ले चल मुझे, तू है जहां, तू है जहां, ले चल मुझे, ले चल मुझे, ले तेरे सिंहासन के पास, तू मुझे ले चल सिंहासन के पास, ले चल मुझे। थैंक यू लॉर्ड जीसस, थैंक यू फादर लॉर्ड। लॉर्ड जैसे हिरनी पानी के लिए प्यासा था, आज मेरा जीवन तेरे लिए प्यासा है प्रभु। ओ वी सरेंडर आवर लाइफ इनटू योर हैंड ओ लॉर्ड। लॉर्ड हम तेरे हाथों में हमारा जीवन समर्पण करते हैं प्रभु। ओ यू लीड आवर लाइफ ओ लॉर्ड जीसस, यू लीड आवर लाइफ लॉर्ड, वी कैन नॉट डू एनीथिंग विदाउट यू ओ लॉर्ड जीसस।
We are nothing without you, O Lord Jesus. आइए कली से अपने मुंह खोलकर उसकी आराधना करते हैं। कहते हैं प्रभु से, तू हमें तेरे पवित्र स्थान में तू हमें ले चल। यहाँ पर मैं हूँ, तेरी आराधना कर रही हूँ। Oh, you take us to the holy of holies today, O Lord Jesus. Oh, we are here, O Lord Jesus. We are here, O Lord Jesus. Thank you, Master Lord. Thank you, Father Lord. Oh, thank you, Jesus. We give you the glory. We give you the glory. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord, for your presence, Master. Thank you, Lord, for your ear, Jesus. Thank you, Holy Spirit, for being in our midst, Jesus. Thank you, Lord, for healing us, touching us, Jesus. Thank you for your worship. Thank you for your praise. We exalt your name, Jesus. You take complete control. Let your presence abide in us, Jesus. In Jesus' name we pray. Amen. Church, let us sit in the presence of the Lord. So this is the time of the testimony. ये समय है गवाहियों का। अब हम गवाही क्यों देते हैं? क्योंकि Jesus became a reason for blessing in your life, in my life, and he will become the reason of blessing in someone else's life. Okay? So we give testimony to exalt only one name, that is Jesus. Okay? So I have a testimony. तो हर youth जो है ना, उनका 10 बजे youth devotion होता है, और Nancy auntie she says the word. So from last to last week, she was teaching us about the authority that Jesus has given us. So when she started teaching, तो नहीं पता था कि authority कहाँ पे use करनी है, कैसी use करनी है. Like you know, when we have to take the name of Jesus and use the authority, तो कुछ नहीं पता था. तो फिर like you know, there are बहुत changes हो गया local trains में, AC trains आ गया, the local trains are delayed. तो ग्रैंड रोड पे व्हेन आई कम फ्रॉम द कॉलेज लाइक यू नो देयर इज सो मच ऑफ ट्रैफिक एंड आई विल बी लाइक जीसस लेट मी रीच ऑन द प्लेटफॉर्म एंड देन द ट्रेन कम एंड गॉड इज सो मिरेकुलस लाइक आई रीच द प्लेटफॉर्म एंड द ट्रेन इज डिलेड फॉर 2 मिनट्स दैट इज माय जीसस और फिर गाड़ी पार्क करने के लिए जहां मैं गाड़ी पार्क करती हूँ उसके पीछे कोई ना कोई आके कार नहीं तो गाड़ी लगाता था और इतना डिफिकल्ट होता था गाड़ी निकालने के लिए कि मेरे 5 मिनट उधर ही जाते थे तो गाड़ी अभी लेकिन दिस इज हैपनिंग फ्रॉम 1 वीक गाड़ी पार्क करती हूँ आई प्रे जीसस आई रिलीज योर एंजल्स देयर शुड बी नो बाइक नो कार बैक और इन फ्रंट गॉड इज सो मिरेकुलस नो बाइक नो कार पीछे भी गॉड लीव्स द प्लेस आई टेक माय गाड़ी एंड कम बैक दैट इज माय जीसस इवन व्हेन आई हैव टू कैच अ सीट लाइक यू नो द वुमेन आर लाइक जस्ट इन हरी कि जाना है मुझे ट्रेन पे सीट पकड़ना है बस आगे पीछे नहीं देखेंगे Again, Jesus, I release your angels. I want this specific seat. And I will get that same specific seat in Jesus' name. So it's just all about Jesus. Even a small things you ask in his name, he will give you. You don't have to ask. You don't have to pray with long sentences. You just have to ask in his name. And he will do it. So I want to just glorify Jesus and thank you, Auntie, for sharing this word. So it's just amazing that we are learning everything new. In the new youth devotion. So it's very necessary to join the youth devotion and learn and then glorify his name. Chetal Didi. Hallelujah. Sab jor se bolenge hallelujah. Aaj mere life mein bahut sari testimony hai. But jo ye testimony hai bahut powerful hai. Aur ab har ek jan blessed honge matlab is testimony se. सो मेरा टेस्टिमनी ये है कि रिसेंटली मेरे ऑफिस में मुझे एक काम अलॉट किया गया था एंड उस पर मैंने एक दिन काम किया नेक्स्ट डे जब मैं मॉर्निंग को गई एंड वो काम करने के लिए डेटा सर्च किया डेटा सडनली डिसअपियर हो गया मैं अभी टेंस में हो गया कि ऐसे कैसे हो सकता है करके सो मैंने मेरे सीनियर को जाके बोला कि ये डेटा जो है वो गायब हो गया मैं काम कैसे करूँगी सो उन्होंने भी अपने इसमें पीसी में देखा कि डेटा है ही नहीं एंड इवन बैकअप भी नहीं था तो कैसे काम करेंगे फिर एक थॉट्स किसी के भी थॉट्स में आता है कि अरे इसने काम के साथ डिलीट हो गया होगा ऐसा होता है पर परमेश्वर बोलता है ना कि मतलब परमेश्वर बोलता है कि जो भी तुम्हारा बोझ है वो मुझे दो राइट
सो मैं वो जो मेरा जो था मेरा सबसे फेवरेट प्लेस है ऑफिस में वॉशरूम एंड मैं वहाँ पर गई विश्वास के साथ और परमेश्वर का जो हमारा हमें परमेश्वर ने जो वेपन्स दिए हैं प्रेयर वचन जाके मैंने वहाँ पर विश्वास के साथ प्रार्थना किया कि परमेश्वर आप जानते हो आप मेरे विटनेस हो कि मैंने कोई डेटा डिलीट नहीं किया है एंड आपने मेरे काम को देखा है सो आप जो भी मतलब इनको दिख नहीं रहा है वो आप उनके सामने लेके आइए और परमेश्वर इतना भला है इतना सामर्थ्यशाली है जो इम्पॉसिबल और पॉसिबल करने वाला परमेश्वर है एंड जैसे मैं मतलब प्रार्थना करके बाहर आई एंड जो एनवायरमेंट था वो सारा एनवायरमेंट चेंज हो गया एंड उन्हें दूसरे ब्रांच से कॉल आने लगा कि अरे हमारा डेटा भी डिसअपीयर हो रहा है सो वो प्रॉब्लम जो था वो कुछ एंटीवायरस का कुछ अपग्रेड्स एंड कुछ था तो डेटा ऑटोमेटिकली डिलीट हो रहा था सो सब लोग मुझे कलीग्स बोल रहे थे तू टेंशन क्यों ले रही यार तू टेंशन मत ले तो ग्लोबली इश्यू हुआ है सो तू डोंट वरी करके सो परमेश्वर हमारा इतना भला है कि वो इम्पॉसिबल से पॉसिबल करने वाला है तो मैं हर एक से यही कहना चाहूँगी आप परमेश्वर के पास जाओ जो भी प्रॉब्लम्स आपके पास है परमेश्वर के पास जाओ परमेश्वर से प्रार्थना करो वो जो चीज़ जो सिचुएशन है परमेश्वर बदलने वाला परमेश्वर है तो मैं परमेश्वर का धन्यवाद करती हूँ स्तुति करती हूँ और मेरा और एक गवाही ये है कि मतलब रिसेंटली मैं जब ब्रिज से रेलवे के ब्रिज से मैं उतर रही थी सडनली मैं गिर गई और गिरी भी ऐसे ही आपको पता है प्लेटफॉर्म में गिरने से कितना चोट लगती है लेकिन परमेश्वर इतना भला है कि मैं गिरी भी ऐसे ही कि मेरा जो घुटना था पीछे था मेरा हैवी बैग था उठना भी इम्पॉसिबल था स्क्रैचेस आ सकते थे लेकिन परमेश्वर इतना भला है कि जो आजू बाजू के लोग थे वो बोल रहे थे अरे आपको लगा तो नहीं आपको लगा तो नहीं मैंने तभी वो कहा डैडी मैं गिर गई आप मुझे उठाइए और जैसे मैं उठी मुझे एक स्क्रैच भी नहीं आया कुछ भी नहीं आया और फटाक से मैं उठी था डैडी ने मुझे हाथ पकड़ के उठाया मुझे किसी की सपोर्ट की भी जरूरत नहीं पड़ी मुझे परमेश्वर ने मेरे डैडी ने मुझे उठाया और मैं चलने लगी मस्त सब लोग मेरे को देख रहे अरे ये हंस के जा रही है इसको हुआ क्या इसको लगा भी नहीं वो मुझे पूछ रहे हैं मैं बोली नहीं मुझे कुछ नहीं मैं आई एम ओके करके तो हमारा परमेश्वर इतना भला है कि हमें इतना प्रोटेक्शन देता है कि हमें स्क्रैच भी आने नहीं देगा हालेलुया और जैसे आलिशा ने शेयर किया यूथ डिवीजन के ऊपर से सच में मैं भी बहुत ब्लेस हुई हूँ और मैं परमेश्वर का धन्यवाद करती हूँ कि हमें इतना अच्छे स्पिरिचुअल पेरेंट्स मिले जो हमें हर दिन वचन से भरते हैं राइट और ये होना बहुत जरूरी है क्योंकि हम यूथ है कभी भी डिस्ट्रैक्शन होता है लेकिन वो हमें इतना वचन से हर दिन भरते हैं कि हमें वो हर दिन बहुत मतलब हमें बहुत दिन हमारे जीवन में बदलाव बहुत आ रहा है जैसे सिस्टर ने बताया था यूथ डिवोशन में जैसे मैं भी ट्रेन में जाती हूँ तो मुझे भी कभी कभी सीट नहीं मिलता है लेकिन सिस्टर ने अपनी गवाही शेयर की थी कि वो जब स्टेशन पे पहुंचती है तो वो पहली प्रार्थना करती है कि परमेश्वर आप मेरे लिए वो सीट तैयार रखिए तो भी मुझे वो टेस्टिमनी सिस्टर की बहुत ब्लेस हुई थी एंड मैं भी वैसे ही प्रार्थना करने लगी परमेश्वर मुझे नहीं पता लेकिन आप प्रोवाइडर हो आप मेरे लिए वो सीट तैयार रखेंगे और जैसे मैं स्टेशन पर पहुँचती हूँ तो मुझे सीट मेरा मिल जाता है और कभी कभी तो विंडो सीट जैसे मुझे पसंद है विंडो सीट मुझे मिल जाती है और दूसरी है कि जैसे कि रिसेंटली भी मेरा वो ट्रेन मतलब मैं ऑन टाइम नहीं पहुंच पाई थी तो मैं परमेश्वर से प्रार्थना की परमेश्वर प्लीज़ जैसे आलिशा की टेस्टिमनी वैसी मेरी भी है कि अभी मेरे को ट्रेन लेट होगा तो मेरे ऑफिस में मेरे को रीच होने के लिए भी मतलब डिले हो जाएगा तो परमेश्वर क्या कहता ट्रेन ही डिले कर देता एक दो मिनट और मुझे वो ट्रेन मिल जाती है तो परमेश्वर हमारा बहुत भला है इसलिए मैं परमेश्वर की स्तुति करती हूँ और मैं परमेश्वर का धन्यवाद करती हूँ कि हमारे स्पिरिचुअल पेरेंट्स के लिए जो हमें हर दिन फीड करते हमें लीड करते हमें गाइड करते धन्यवाद करते स्तुति करते परमेश्वर की महिमा हो प्रेज द लॉर्ड एक्चुअली मैं जब भी ऑफिस में थी ना तो मैं सीढ़ी से गिर गई थी बस मैं सीढ़ी से गिर गई थी पूरा सीढ़ी मैं क्रॉस कर दी स्लाइड की मैं पूरा लेकिन थैंकफुली मतलब पता नहीं अगर कोई और ऐसा गिरता तो पता नहीं हड्डी वड्डी टूट जाता ख़त्म हो जाता सब लेकिन मेरे को सिर्फ थोड़ा सा लगा और हड्डी वड्डी पे कुछ नहीं हुआ मैं बहुत अच्छा वाला बच्ची हूँ ऑल प्रेज गॉड तो और मैं उधर बैठ गई और मैं उठ भी पाई चल भी पाई मैं चेक की खुद को और मैं गॉड को थैंक यू बोला मैं जीसस बोली थैंक यू जीसस घर पे आई तो भी कुछ नहीं हुआ हड्डी को कोई प्रॉब्लम नहीं कुछ नहीं थोड़ा सा ही लगा लेकिन थैंक गॉड प्लीज गॉड थैंक यू जीसस ऑल ग्लोरी एंड ऑनर गोज ओनली टू हिज नेम बिकॉज ही इज विथ यू ही नोज वॉट यू नीड एंड ही विल बी योर फादर इन टाइम्स वेन यू कॉल ऑन टू हिम एंड इन हिज नेम ओके सो हू हैव
come for the first time, जो पहली बार आए चर्च में, आप क्या आप खड़े हो सकते हैं? We want to pray and bless you. Okay. Brother, God loves you and Life in Jesus Ministry welcomes you. God bless you for coming. Okay, so we will pray for you and we'll pray for the birthdays and anniversaries that we have celebrated. Thank you, Jesus. Thank you, Lord above, Father. Heavenly Father, you brought one soul in the church. Thank you, Master Jesus. Heavenly Father, you be his personal Savior and Lord Jesus Christ, Master Lord Jesus. Let your word go to him, Master, and bless him, Master Jesus. Heavenly Father, even I bring all the who have celebrated their birthdays, the anniversaries into your hands, Master Lord Jesus. Heavenly Father, you bless them, you gave a year in them, you brought them together for your glory, for your honor. Thank you, Master Jesus. Heavenly Father, you brought them together for your worship, for your praise. Thank you, Lord Jesus. Heavenly Father, be with them, guide them, Master Jesus. Heavenly Father, whatever they need, Master God, whatever they lack, above Father, you are going to provide, Master, because you are the provider and you have already made the provision, Jesus. Heavenly Father, every word written in the word of your Bible, Master Lord, let it pass in their life, Jesus, above Father. Help them to come more closer to you, Jesus, above Father. Let this year be a year of blessing, Master Jesus. Heavenly Father, wherever they go, Master, the favor of God and favor of man rest upon them, Jesus. Heavenly Father, you take complete control on their life, Jesus, Father God. Heavenly Father, be with them, guide them, Master God. Bless their going out and the coming in, Jesus, Father God. Heavenly Father, protect them, Jesus, above Father. Whatever they need, let them come near you and pray near you, Master Jesus. Heavenly Father, be their Father, be their guide, Jesus. You take complete control, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Okay, so let us get ready with the offerings to give Jesus. Take our tithes and be ready to praise him, and with a joyful heart, let us give it to him, because we are giving to the Father. We are sowing in the kingdom of God, not for any man. So let us get ready with our tithes, with the offerings. And if we have even a Google Pay, if you are paying online, so there is a Google. Okay, so we have the Google Pay also if you are paying online. Hetal Didi, would you like to pray? धन्यवाद करते मेरे परमेश्वर पिता, आपकी स्तुति करते मेरे राजाओं के राजा, मेरे प्रभु के प्रभु, मेरे परमेश्वर पिता। लॉर्ड पिता, जो भी मतलब भाई बहन जो बीज बोने जा रहे पिता आपके राज्य के लिए पिता, वो हर एक जन का आशीष ब्लेस कर पिता। परमेश्वर पिता, जो भी बीज आपके राज्य के लिए बोने जा रहा है पिता, पिता आप आशीष और ब्लेस कर पिता, उस हर एक ऑफरिंग को प्रभु यीशु पिता के पवित्र हाथों में सौंप दे। लॉर्ड पिता, आप आपके राज्य के लिए इस्तेमाल कर मेरे परमेश्वर पिता। पिता हम देने वाले हो पिता, लेने वाले नहीं मेरे परमेश्वर पिता। हम हैट और तेल ना हो मेरे परमेश्वर पिता। पिता जो भी भाई बहन दिल से और फेथफुली दे रहे प्रभु यीशु पिता, पिता उनको फाइनेंशियली आशीष ब्लेस कर मेरे परमेश्वर पिता। पिता उनके बिजनेस, उसके जॉब, उनके हर एक जॉब में आप आशीष ब्लेस कर मेरे परमेश्वर पिता। जो भी वो चैलेंजेस फेस कर रहे पिता, पवित्र आत्मा आप उन्हें लीड कर, गाइड कर मेरे परमेश्वर पिता। प्रभु यीशु पिता उन्हें फाइनेंशियली ब्लेस कर मेरे परमेश्वर पिता। मेरे राजा पिता उन्हें फिजिकली, मेंटली, स्पिरिचुअली हेल्दी रख मेरे परमेश्वर पिता। जहाँ भी जाए पिता आपकी आशीष लेके जाए मेरे परमेश्वर पिता, और दूसरों के लिए भी आशीषित हो मेरे परमेश्वर पिता। मेरे पिता जो भी अभी वो बीज बो रहे पिता, आने वाले दिनों में और बोने वाले बने, ऐसे अनुग्रह दया कर मेरे परमेश्वर पिता। पिता हर एक को आशीष कर पिता, हर एक को ब्लेस कर मेरे परमेश्वर पिता। यस लॉर्ड पिता, धन्यवाद करते, स्तुति करते मेरे राजाओं के राजा, प्रभु के प्रभु। यस पिता, धन्यवाद करते मेरे पिता। यस पिता, आशीषित कर हर रहे को पिता। जो भी पिता जिनका लोन है पिता, पिता वो सुपर नेचुरल मिराकल उनके जीवन में आप कर पिता, कि हर एक लोन क्लियर हो जाए प्रभु यीशु पिता के पवित्र नाम से मेरे परमेश्वर पिता। यस लॉर्ड पिता, पिता जिनके भी विल है पिता, जिनको घर चाहिए पिता, तो आप प्रोवाइड कर पिता। आप देने वाले परमेश्वर पिता, जब भी आपसे मांगते पिता, आप बहुत ऐसे देने वाले मेरे परमेश्वर हो लॉर्ड पिता। यस पिता, पिता हर रहे की डिजायर को पूरा कर पिता, आपकी इच्छा के अनुसार मेरे परमेश्वर पिता। यस लॉर्ड पिता, धन्यवाद करते, स्तुति करते पिता। ओ पिता, और
जो भी बीज है पिता वो आपके हाथों में सौंपते पिता, यस पिता आप उसको ब्लेस कर प्रभु यीशु पिता, और वो बीज पिता और बढ़े पिता, ऐसे अनुग्रह कर मेरे परमेश्वर पिता प्रभु यीशु पिता। और जो भी हमारे जो भवन के लिए पिता जो भी ऑफरिंग चाहिए पिता, पिता आप उसे प्रोवाइड कर मेरे प्रभु यीशु पिता, क्योंकि आप ही हमारे प्रोवाइडर है मेरे पिता। पिता हम नहीं जानते पिता, क्योंकि आप हम आप पे विश्वास करते पिता कि आप जहाँ से भी करेंगे सुपर नेचुरली करेंगे मेरे परमेश्वर पिता। पिता हम विश्वास करते जल्द से जल्द हमारा भवन भी खड़ा होगा पिता, जो आपकी महिमा के लिए होगा, आपकी स्तुति के लिए होगा मेरे परमेश्वर पिता, यस लॉर्ड पिता। और आप हर एक जरूरत आप पूरा करने वाले परमेश्वर पिता, आप पूरा करेंगे मेरे परमेश्वर पिता, हम विश्वास करते पिता मेरे प्रभु यीशु पिता के पवित्र नाम से ये प्रार्थना मांगते पिता, आमेन आमेन आमेन। Come before you today, and this is one thing that I want to say. Thank you, Lord. आइए आप अपने पैरों में खड़े रहते हैं. And let us sing this song. I come before you today, and there's this one thing that we want to say. That is, thank you, Lord. Before you today, and there's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've done in my life, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an expression, I bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness and healed all my pain. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an expression, I bless your name. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. So today we have a guest. Okay, please sit down. Are you excited for the word? Yes. Okay. So we have today a youth guest preacher who is going to share the word of God, who is a dynamic youth. And I will like to ask Nancy auntie to introduce who is the guest speaker is. Any guess? कोई गेस कर सकता है? तुम्हें से कोई गेस कर सकता है एक्सेप्ट पास्टर, क्योंकि ओनली पास्टर नोज हु इट इज. कम ऑन चर्च, कोई गेस? आज जो है यूथ डे है, एंड यू ऑल हैव ऑलवेज सीन बनी प्रीचिंग, बनी शेयरिंग, बनी प्रेइंग. इट्स ओनली हिमालय हिमालय हिमालय. सो वी थॉट व्हाई नॉट लेव नाउ पुट ऑल आवर चिल्ड्रन इन फ्रंट. आमेन. सो इट्स अ जॉय फॉर पास्टर एंड मी, बिकॉज ये बच्चों को जो है हमने ना छोटे से दूध पीते हुए बॉटल्स में देखा है, और हमें तब जो है कोई हेल्प नहीं था, और हम सोचते थे कि ये बच्चे कब बड़े होंगे, ऐसे लग रहा था. बट प्रभु को धन्यवाद देते कि आज ये बड़े हो गए हैं और हमारे साथ साथ चलने के लिए रेडी हैं. आमेन. बचपन से उन्हें पास्टर जो है मीट
मांस खिला रहे हैं, मैन हालेलुया। उन्होंने दूध नहीं पिया है, सॉलिड फूड दे हैव गॉट एंड दे आर रेडी टू रन फॉर द किंगडम ऑफ गॉड, आमेन। सो एंड माइंड यू, वी डोंट हैव संडे स्कूल बिकॉज ये सारे बच्चे पास्टर का ही वचन प्रीच करके घर पे जाके पास्टर का ही नकल करके अपने माँ बाप को प्रचार करते थे। याद है मुझे अलीशा और एमियल पुलपिट घर में बना के अलीशा प्रचार करती थी और एमियल ट्रांसलेशन करता था, तो एमियल प्रचार करता था, अलीशा ट्रांसलेशन करती थी। आई रिमेम्बर इवन रिकी, सियाना, ये सारे बच्चे छोटे जब थे। एंड टुडे वी आर सो ब्लेस्ड टू सी दिस चिल्ड्रेन यूज बाय गॉड, आमेन। थैंक यू शारन फॉर द लवली वर्शिप, विलियम, श्रुति, गॉड ब्लेस यू ऑल, एंड एमियल ऑल्सो। रियली इट देर वॉज अ माइटी प्रेजेंस ऑफ गॉड। आई थिंक वेन वी गिव यू आर रिस्पॉन्सिबिलिटीज यू विल टेक इट, आमेन, आमेन। एंड थैंक गॉड फॉर दीज चिल्ड्रेन, आमेन। तो अभी जो है वचन जो है आप लोगों ने गेस नहीं किया, राइट? गेस नहीं कर पा रहे, राइट? अच्छा, कैसे पता चला? नहीं नहीं नहीं, ये बच्चे की जो माँ है ना, बचपन से एक ही बात बोलती थी, इसे ले जाओ, इसे ले जाओ, ये आप ही की बेटी है, आप ही की बेटी है। मैं एक ही चाहती हूँ कि कुछ नहीं चाहती हूँ सिस्टर, सिर्फ प्रभु के लिए वो कार्य करे। शी सर्व्स द लॉर्ड। मेरे दोनों बच्चे प्रभु के राज्य के लिए मैंने डेडिकेट किया है और प्रभु के राज्य के लिए आपके बच्चे ही, आपके ही बच्ची है वो, आप लेकर जाओ, आमेन। मैं, मुझे एक वचन याद है उस पर, मत्ती 9:23-24 कहता है कि देन दे ब्रॉट अन टू जीसस लिटिल चिल्ड्रेन एंड दैट सो दैट जी शुड पुट हैंड्स ऑन देम एंड प्रे एंड द डिसाइपल्स रिब्यूक देम एंड जीसस सेड सफर लिटिल चिल्ड्रेन एंड फॉरबिड देम नॉट टू कम अन टू मी फॉर ऑफ सच इज द किंगडम ऑफ हेवन, आमेन। तब लोग बालकों को उसके पास लाए कि वह उन पर हाथ रखे और प्रार्थना करे, पर चेलों ने उन्हें डांटा। यीशु ने कहा, बालकों को मेरे पास आने दो और उन्हें मना न करो, क्योंकि स्वर्ग का राज्य उन्हीं का है, आमेन। इन बच्चों को जो है बचपन से जो है परमेश्वर के राज्य के लिए जो है बोए गए हैं उनके माँ बाप ने। दे वर डेडिकेटेड इन द हाउस ऑफ गॉड टू सर्व द लॉर्ड एंड टुडे दे हैव रीच द स्टेज वेयर दे विल सर्व द लॉर्ड, आमेन। एंड थैंक गॉड फॉर सच ब्लेस्ड पेरेंट्स बिकॉज दे वॉन्ट टू सी देयर चिल्ड्रेन सर्विंग गॉड। प्रभु को हम धन्यवाद देते वो माँ बाप के लिए जिन्होंने अपने बच्चों को ये इच्छा रखी कि मेरा बच्चा प्रभु की सेवा करे, प्रभु के राज्य में कार्य करे, आमेन। हालेलुया। तो मैं प्रभु को धन्यवाद देती हूँ कि रात को जो यूथ डिवोशन होता है, आई वॉज सो ब्लेस्ड हियरिंग ऑल दीज टेस्टिमनीज। माई रिवॉर्ड इज जस्ट दिस, टू सी दिस चिल्ड्रेन ग्रो। एंड हर रात का जो वचन वे सुनकर जो बच्चे, जो लड़कियां स्पेशली, गर्ल्स आर सो फेथफुल, एवरी नाइट दे आर ज्वाइनिंग एंड दे आर ग्रोइंग इन द लॉर्ड एंड इट्स टाइम फॉर देम टू शाइन आउट फॉर जीसस, आमेन। So I will not waste time. I would like to invite our great dynamic youth preacher, none other than Shruti Vanjare. Come on, all of you all, clap hands and encourage her when she's preaching. She's sharing the word for the first time. So please don't be so sad. Clap your hands, encourage her and say, Shruti, we love you. Shruti, come on, go on, Shruti, come on. Everybody, okay? Come, Shruti, God bless you. She's the daughter of this house and we are so blessed to have her. Thank you, Shruti, for accepting. Oh, pastor ne jab use phone kiya tha aur kaha tha, tujhe share karna hai next Sunday. To pehle, yes, okay, I will not share. Pastor Singh, she will share. Thank you. Hello, everyone. Praise the Lord. Hi. Hi, hello, hi. So happy to see such beautiful faces. मैं बहुत खुश हूँ आप लोगों को देख कर. And last Sunday pastor ने मुझे बोला था कि श्रुति आपको preach करना है. और my first reaction was I don't know pastor, I don't think I'll be able to do it. And then later I called him up and I asked pastor, do you think I'll be able to do it? And pastor said, God thinks that you will be able to do it. प्रभु को पता है कि तुम कर सकती हो, so you should. So I was like, ठीक है, अभी प्रभु ने बोला है तो करना पड़ेगा. So here we are today. Thank you so much for this opportunity and thank you everyone. So let's quickly make a short word of prayer. आइए प्रार्थना करते हैं.
Thank you, Jesus, for this beautiful day. Father, we surrender the rest of the time into your hands. Lord Jesus, let only your name be glorified, Lord. Let you increase and we decrease. Thank you so much. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. So, there is this beautiful verse that I like. Ek vachan hai jo mujhe bahut pasand hai. It's from Matthew 18:3. Matthi 18:3. In that it says, can someone read in Hindi? और कहा, मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जब तक तुम न फिरो और बालकों के समान न बनो, तुम स्वर्ग के राज्य में प्रवेश करने नहीं पाओगे। Amen. Truly, I say to you, Jesus said, unless you turn and become like children, you will never enter the kingdom of heaven. So, entering the kingdom of heaven, प्रभु के राज्य में जाने के लिए we have to become like children. हमें बच्चों के समान बनना है. I'll give you all a small example. So we have little children in our church. हमारे church में छोटे बच्चे हैं. There is Jaden, there is Archie, and you know so many little children. अभी अगर हमने इस बच्चे को बोला अपना बैग पैक करो और चर्च आओ, सब कुछ पैक करो, तुम्हारा खाना पीना कपड़ा सब पैक करो और चर्च आओ, खुद रिक्शा लेके कैब लेके या वट एवर, कैन वी ट्रस्ट दैट? क्या हम वो बच्चे को ट्रस्ट कर सकते हैं कि वो घर चर्च आ जाए सब प्रिपेयर करके पैक करके? डेफिनेटली नॉट. वी वुड बी सिली टू थिंक दे वुड बी एबल टू डू इट. एंड दैट इज एग्जैक्टली हाउ मच दे डिपेंड ऑन देयर पेरेंट्स कि वो पूरा उनका बैग पैक करे, स्नैक्स मिल्क एवरीथिंग सब कुछ वो लोग पैक करते, कपड़े डायपर्स सब कुछ. सो बच्चे प्रिपेयर्ड होते हैं चर्च आने के लिए जहाँ भी उनको जाना है. हाउ मच डू वी डिपेंड ऑन आर हेवनली फादर लाइक दैट कि वो हमारे आगे जा रहे हैं, एक वे प्रिपेयर कर रहे हैं ताकि हमें चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है कि हम कल क्या खाएंगे क्या पिएंगे, कपड़े हैं क्या हमारे पास. वो सारा बैग ना प्रभु ने हमारा पैक करके रखा है, जहाँ पे भी हमें जाना है आना है वो सब रेडी होता है. सो अनलेस वी डिपेंड ऑन गॉड लाइक दोज लिटिल चिल्ड्रेन डिपेंड ऑन देयर फादर एंड देयर मदर फॉर ऑल देयर नीड्स, इट्स नॉट पॉसिबल टू एंटर द किंगडम ऑफ गॉड. प्रभु के राज्य में प्रवेश करना मुश्किल है जब तक हम बच्चों के समान ना बन जाए. क्या आपने देखा एक बच्चे को चिंता करते हुए? बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं. चिंता होती नहीं उनको. उनको पता है थोड़ा सा रो दिया तो दूध मिल जाएगा, थोड़ा सा अगर उन लोग ने थोड़ा आवाज़ कर लिया तो माँ बाप आ जाएंगे, अरे बेटा व्हाट हैपेंड, क्या हो गया, क्या चाहिए तुमको. डू दे वरी? डू वी सी देम वरिंग? आई हैव नेवर सीन अ स्मॉल बेबी वरी. मैंने कभी नहीं देखा एक बच्चा के बोलता है मम्मी, वन ईयर ओल्ड बेबी या टू ईयर्स दे कैन स्पीक अ लिटिल, मम्मी बहुत स्ट्रेस हो रहा है, मम्मी कल दूध मिलेगा क्या. मैंने तो नहीं देखा है, आपका नहीं पता, मैंने नहीं देखा है कोई बच्चा ऐसे जाके बोलता है. सो जब हम प्रभु के बच्चे हैं हम चिंता क्यों करते हैं? वाई डू वी वरी सो मच नोइंग दैट समटाइम्स यू नो आर पेरेंट्स आर नॉट एबल टू प्रोवाइड थिंग्स फॉर अस. देर मस्ट हैव बीन टाइम्स जब हमने हमारे माता पिता को पूछा होगा कि मुझे ये दे सकते हो क्या, वो दे सकते हो क्या, एंड फॉर सम रीजन उन्होंने हमको नहीं दिया वो चीज़. बट इज आर गॉड लाइक दैट? ही इज नॉट. He gives to you according to his riches in glory. He is the owner of the universe. Pure dharti, swarg, prithvi, sare cheezo ka wo malik hai. To kya wo aapke chintao ko mita nahi sakta? Kya wo aapke zaruraton ko pura nahi kar sakta? Yes, amen. That is the God we serve. Aise Parmeshwar ki hum aradhna karte hai. So, aaj ka topic hai, chinta ko jad se nikalna. Eliminating worry from the root. Root से जब निकालते हैं ना वो वापस grow नहीं होता. So that's how we are going to eliminate worry today. आज हम चिंता को उसी तरह निकाल देंगे. तो let's say one thing is important is number one is हमें God पे हमेशा focused रहना है. But ना वो tough है जब हम चिंता करते हैं. You can't focus on God if you are worried. I believe that peace and worry cannot exist together. चिंता
और प्रभु की शांति ना एक साथ नहीं हो सकते. यू कैंट सिट एंड सिट अप स्ट्रेट एट नाइट अवेक वरीड, रात को नींद नहीं आ रही, इतना स्ट्रेस है, इतना प्रेशर है, और तुम तभी ऐसे बोल सकते हो कि नहीं नहीं प्रभु की शांति है मुझ में. नहीं, तब हम चिंता कर रहे, रात को नींद नहीं आ रहा है. आई नो कितने दिन ऐसे हुए कि मैं रात को 3-4 बजे तक जागी हूँ बिकॉज आई वॉज स्ट्रेस्ड अबाउट समथिंग. चिंता थी, अरे कल क्या होने वाला है, परसों क्या होने वाला है, बहुत स्ट्रेस. बट तभी मुझ में नहीं आया वो कि नहीं परमेश्वर की शांति है मुझ में. नहीं, सो वी नो दैट वरी एंड पीस कैन नॉट एग्जिस्ट टुगेदर. यू कैन नॉट डू टू थिंग्स. यू कैन नॉट बी वरीड एंड से दैट नो आई एम प्रेइंग अबाउट इट. वंस यू हैव प्रेड अबाउट इट, लेट गो एंड लेट गॉड टेक द व्हील. एक बार आपने उस बारे में प्रार्थना कर ली है, बस प्रभु को दे दिया है वो, और प्रभु ये आशा रखो, ये एक फेथ रखो कि प्रभु उसे पूरा करेगा. तो फर्स्ट थिंग इज व्हाई डू वी वरी, हम चिंता क्यों करते हैं. चिंता एक इट कम्स फ्रॉम लैक, घटी से आती है चिंता. वो घटी चाहे कोई भी चीज की हो, जब वो घटी रहती है हमारी जिंदगी में, व्हेन वी एक्सपीरियंस लैक वी वरी. सो नंबर वन इज लैक ऑफ कंट्रोल, नियंत्रण की घटी. सो बहुत सारे कमिटमेंट्स होते हैं लाइफ में, फैमिली रिलेशनशिप्स, वर्क कमिटमेंट्स, हाउस कमिटमेंट्स, पेरेंट्स, चिल्ड्रेन. तो यहाँ पे हमको पता है कि हमारे फ्यूचर में हमारा कोई नियंत्रण नहीं है. वी कैन नॉट कंट्रोल आर फ्यूचर. हमें नहीं पता अभी नेक्स्ट सेकेंड में क्या होने वाला है, हमको नहीं पता आगे जाके सुबह कल सुबह क्या होगा, वी डोंट नो एनीथिंग. सो दैट थिंग वे यू कैंट कंट्रोल योर फ्यूचर, जहाँ आप आपके भविष्य का नियंत्रण नहीं कर सकते हो, दैट वरीज अस अ लिटिल. हमें टेंशन होता है ये लोन कैसे भरेंगे, ये गाड़ी हम कब खरीदेंगे, ये घर कब हमारा होगा, ये बहुत सारी चिंताएं आती रहती है. हमारे फाइनेंसिस के बारे में सबसे ज़्यादा चिंता होती है कि अरे प्रभु घर में खाना लाने के लिए पैसे नहीं है, कल का क्या होगा. तो ये एक और चीज़ ऐसे होता है कि यू डोंट नो कल जाके वायरल फीवर हो जाए, कोई सिकनेस आ जाए, कोई कंट्रोल नहीं है हमारा उस पर. तो वो चीज़ की एक फियर था भी, जब जैसे कोविड हो रहा था, सब लोग हमेशा चिंता में थे कि क्या पता बाहर जाएंगे, नहीं डर लग रहा है, सैनिटाइज करो एवरीथिंग. वी यूज टू टेक सो मेनी प्रिकॉशंस वी बिकॉज वी वरीड दिस डिजीज वॉज आउट ऑफ आर कंट्रोल. हमारे नियंत्रण में ये डिजीज़ नहीं था तो हम डरते थे. सो दैट्स वॉट वी वरीड. Second thing is, when we say lack of control, I want you all to think of that one story from the Bible where the disciples were in the storm. सारे चेले यीशु के साथ वो नाव में थे. क्या आप सोच भी सकते हो कितना चिंता हो रहा होगा उन लोगों को, वो storm को, वो तूफान को वो control नहीं कर सकते थे. It was way beyond their control. So I just want you all to remember that illustration. And second is a lack of an escape. एक बाहर निकलने का जरिया नहीं मिलता हमको, तब हम चिंता करते हैं. एक एग्जाम्पल फ्रॉम द बाइबल, द मैन हु वॉज पैरालाइज फॉर मोर देन 30 इयर्स, वो उठ भी नहीं पाता था अपने बेड से, तो वो वहीं पे था, उसके लिए कोई दिख ही नहीं रहा था आशा कि यहाँ से मैं कहीं बाहर निकल सकता हूँ. तो चिंता वो मन में. तो हम हमेशा हमारे चिंताओं से घिरे हुए होते हैं, सोचते हैं कि ये इससे कभी कोई बाहर आने का उपाय है कि नहीं. घर से ऑफिस, ऑफिस से घर, घर का काम, बच्चों को संभालना, रात को ज़्यादा नींद नहीं आ रहा है, हम हमारे बच्चों के फ्यूचर के बारे में टेंशन ले रहे हैं ऑल द टाइम. हमारा जीवन ना हमारा लगता ही नहीं, हमको लगता है कि यार क्या हो रहा है, लाइफ डजंट फील लाइक योर ओन एनी मोर. हम सोचते हैं कि व्हेन वाज द लास्ट टाइम आई डिड समथिंग फॉर माई सेल्फ, मैंने खुद के लिए क्या किया है. हमेशा पूरा टाइम बच्चों के पीछे, पति पत्नी के पीछे, काम के पीछे, ऑलवेज सराउंडेड, और कोई जरिया मिल ही नहीं रहा है कि बाहर कैसे निकले इसके, उस बात की भी हम चिंता करते हैं. एंड द नेक्स्ट थिंग इज लैक ऑफ प्रेयर. प्रार्थना की जब कमी होती है हमारे जीवन में, दैट इज व्हेन वी वरी. एंड लाइक आई सेड, वरी कैन नॉट को एग्जिस्ट विथ पीस, वरी कैन नॉट को एग्जिस्ट विथ प्रेयर एज वेल. You can't be praying and worrying at the same time. I'm not saying that you're worried and then you pray. वैसा नहीं. But जब हम चिंता करते हैं ना, प्रार्थना करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है. ये मैंने खुद भी एक्सपीरियंस किया है. हम सोचते हैं कि यार मैं प्रभु को इतना फॉलो कर रही हूँ, सब कुछ कर रही हूँ, फिर चिंता क्यों हो रही है, फिर भी मुझे मेरे भविष्य की चिंता क्यों है. सो रिमेंबर दैट यू कैन नॉट बी एट पीस एंड कॉन्स्टेंटली बी वरीड, nor can you worry and be at peace at the same time. It's tough. It's a very difficult thing to do. Now the next thing is lack of faith, विश्वास की कमी. So कितने बार हमने बाइबल में पढ़ा है जब यीशु कहते हैं, ओ यू ऑफ लिटिल फेथ.
इतने छोटे से विश्वास के लोग, इतने कम विश्वास के लोग, कितनी बार मैंने सुना है बाइबल में, ओ यू ऑफ लिटिल फेथ. आई कैन फील, यू नो, आई कैन सी जीसस स्टैंडिंग देयर, द सन ऑफ मैन, द सन ऑफ गॉड, द किंग ऑफ ऑल यूनिवर्स हमारे सामने, सारे चेलों के सामने खड़ा है, एंड वो लोग चिंता कर रहे हैं. आई कांट इवन इमेजिन, योर गॉड इज स्टैंडिंग इन फ्रंट ऑफ यू एंड यू स्टिल वरीड. That's when Jesus must have thought, oh, you of little faith, इतनी सी भी तुम में विश्वास नहीं है क्या? And like you all remember, I told you all वो illustration याद रखने को, disciples amid the storm, they were worried. And that's when Jesus said, you of little faith, why are you so afraid? Matthew 8:26. उसने उनसे कहा, हे अल्पविश्वासियों, क्यों डरते हो? तब उसने उठकर आंधी और पानी को डांटा और सब शांत हो गया. There was a great calm. सब शांत हो गया. Are we really looking for that feeling जहां पे ऐसा लग रहा है सब शांत हो गया है, कोई वरी नहीं है, चिंता नहीं है, मतलब है, प्रॉब्लम्स है, बट उसकी हम चिंता नहीं कर रहे. बिकॉज द गॉड जिसका ना तूफान भी सुनता है, आज्ञा मानता है, वो हमारा परमेश्वर है. ही इज़ आर गॉड. जब वो हमारा परमेश्वर है, चिंता के लिए ना कोई जगह नहीं बचती. अगेन नेक्स्ट मैथ्यू 16:8 प्लीज. अभी यहाँ पे क्या हुआ था, चेले चिंतित थे कि अरे रोटी नहीं है, लोगों को हम कैसे खाना खिलाएंगे, इतने सारे लोग हैं, इतने देर से रुके हैं, खाना नहीं मिला है उनको. तो तब दिस इज व्हाट हैपेंड, मैथ्यू 16:8. यह जानकर यीशु ने उनसे कहा, हे अल्पविश्वासियो, तुम आपस में क्यों विचार करते हो कि हमारे पास रोटी नहीं? जीसस नोज यू आर वरीड. प्रभु को पता है कि आप चिंता कर रहे हो. उन लोगों ने ये जाके प्रभु से डिस्कस नहीं किया था, वो अपने आप में डिस्कस कर रहे थे. एंड प्रभु को वो पता था. इट सेज जीसस वॉज अवेयर ऑफ इट. प्रभु उनके चिंताओं को जानता था. और उन्होंने वापस, ओ यू ऑफ लिटिल फेथ, हे अल्प विश्वासियो, वाई आर यू ऑल डिस्कसिंग, तुम क्यों ये डिस्कस कर रहे हो कि हम ये हमारे पास रोटी नहीं है? क्यों पता है यीशु ने ये बोला कि तुम्हारे पास, तुम क्यों इसके बारे में चिंता कर रहे? क्योंकि जीवन की रोटी उनके साथ खड़ी थी और ये लोग चिंता कर रहे थे कि हमारे पास रोटी नहीं है. सो वाई डू वी वरी अबाउट आर नीड्स एट ऑल? द ब्रेड ऑफ लाइफ इज देयर, एंड वाई आर वी वरिंग अबाउट ब्रेड? बिकॉज जब परमेश्वर जानता है चिंता हो रही है, परमेश्वर जानता है, क्लियरली प्रभु को पता है, डिस्कशन हो रहे हैं, हम लोग मन की मन ही मन में सोच रहे, अरे कल खाने के लिए नहीं है, पता नहीं क्या होगा, पैसे कहाँ से आएंगे. गॉड इज टेलिंग यू, ओ यू ऑफ लिटिल फेथ, हे अल्प विश्वासी, तुम आपस में क्यों विचार करते हो कि हमारे पास रोटी नहीं है? जीवन की रोटी तुम्हारे साथ है, इसके बारे में चिंता मत करो. सो जब हम ये विश्वास प्रभु, जब हम बताते हैं प्रभु को कि अरे मुझे चिंता हो रही है, आप प्रभु को बोल रहे हो कि प्रभु मुझे आप पर विश्वास नहीं है. इमेजिन आप यीशु के सामने खड़े हो और उनको बोल रहे हो, प्रभु मैं आप पे विश्वास नहीं करता हूँ. आप समझ रहे हो हाउ दैट फील्स? बिकॉज एग्जैक्टली व्हेन वी आर वरीड, हम प्रभु को बोल रहे हैं, नहीं नहीं गॉड, आई नो यू कैन नॉट हैंडल, ये आपसे नहीं होगा, मैं करूंगी ट्राई, मैं करूंगा ट्राई, मैं अपने प्रॉब्लम्स को फिक्स करूंगा, मैं चिंता में ही रहूंगा. यही, दिस इज एग्जैक्टली व्हाट वी आर टेलिंग गॉड व्हेन वी डिस्प्ले अ लैक ऑफ फेथ. इंस्टेड आप प्रभु को बोल रहे, देखो प्रभु मैं अपने बल पे पूरा विश्वास करता हूँ, मुझे पता है मुझसे सब कुछ हो जाएगा, आप साइड में बैठ जाओ, मैं कर लूंगा सब कुछ. That causes worry. उससे कुछ ठीक नहीं होगा, सिर्फ चिंता होगा. क्योंकि आप प्रभु को ये भी कह रहे हो that you are walking by sight and not by faith. बाइबल कहता है जो देख रहे हैं ना उससे नहीं हमें चलना है, परंतु विश्वास से. So we have to live by faith and not by sight. So अभी ये सब तो हो गया, worry इसीलिए हम करते हैं, चिंता यही सब प्रॉब्लम है. But now, God, how do I overcome this? ये चिंता को उसको मैं ओवरकम कैसे करूँगा? सो नंबर वन इज एक्नॉलेजिंग योर शॉर्टकमिंग्स. आपको ये प्रभु को बताना है कि मैं खुद से कुछ नहीं कर सकता हूँ.
अभी जब आपने एक उबर बुक किया है, ओला बुक किया है, आप लोग जा रहे हो, तो आप बैक सीट में बैठ के कॉन्स्टेंटली चिंता करते हो क्या कि अरे मैं जगह पे पहुंचूंगा क्या, लेट हो रहे हो तो अभी नहीं, दैट इज़ योर फॉल्ट, बट ओनली व्हेन यू नो अरे ये मैप्स है ड्राइवर के पास मैप्स है, फिर भी आप चिंता कर रहे हो अरे इसके पास पेट्रोल होगा क्या, इसके पास CNG होगा क्या, ये मुझे बराबर पहुँचाएगा क्या, सब कुछ ठीक होगा क्या, ये गाड़ी ठीक से चलाएगा क्या। हमको पता है वो प्रोफेशनल है, ऊबर ड्राइवर है, चला लेगा, तो हम लोग आराम से पीछे बैठते हैं, फ़ोन पे बात करते हैं, कोई साथ में है तो उनसे बात करते हैं। हम कॉन्स्टेंटली ये चिंता नहीं करते यार कि हम पहुँचेंगे भी क्या आज, क्योंकि हमको पता है वी मे नॉट बी गुड ड्राइवर्स बट द ड्राइवर इज़ अ गुड ड्राइवर एंड वो चला रहा है ठीक से, तो आई विल नॉट वरी, सिर्फ मुझे एंड में जाके पैसे देने हैं बस, वो राइड एक्सेप्ट करेगा, आई विल पे द मनी एंड आई विल रीच ऑन टाइम। बट यहाँ पे Now the thing is, but God, what about my hard work? मतलब मैं भी तो मेहनत कर रहा हूँ, उसका क्या? कैब तो मैंने बुक किया ना, ऐप डाउनलोड किया, पैसे भी मैं भर रहा हूँ, कैब तो मैंने बुक किया, बट नाउ गॉड वॉट अबाउट माई ओन हार्ड वर्क, वॉट अबाउट माई ओन स्ट्रेंथ, एम आई नॉट गोइंग टू एक्नॉलेज दैट? प्रभु क्या आप नहीं देख रहे हो कि मैं हार्ड वर्क भी कर रहा हूँ? सो व्हेन आई गिव दिस ड्राइवर एग्जाम्पल, आई एम टेलिंग यू टू ट्रस्ट द एक्सपर्ट एंड दैट एक्सपर्ट इज गॉड, the one who you know, the one who is the creator of the universe, who calms the storms, jo tufano ko shant karta hai, pani pe chalta hai, wo tumhara parmeshwar hai. To is karan se hum iske samne to kuch nahi hai, absolutely nothing. So yahan pe, but God, what about our hard work, hum jo mehnat karte hai? Deuteronomy 8:17-18. एंड बिफोर वी रीड दैट, जैसे हमने वो ओला ड्राइवर का एग्जाम्पल लिया, एक और, जब हम गाड़ी सर्विसिंग को देते हैं, तो गाड़ी गया सर्विसिंग के लिए, आपने दे दिया चाबी वगैरह, दे दिया सब कुछ ठीक है, क्या आप पूरी रात बैठते हो सोचते हुए कि ये गाड़ी वापस आएगा क्या, ये गाड़ी ठीक से आएगा क्या टाइम पे? नहीं, यू आर स्टिल ट्रस्टिंग द एक्सपर्ट कि अरे वो लोग सर्विस कर लेंगे। तो जब हम एक प्रेयर रिक्वेस्ट प्रभु के सामने लाते हैं, I am encouraging you, उनके हाथ में ही रहने दो उस प्रेयर रिक्वेस्ट को, ही विल टेक बेटर केयर ऑफ इट। जो भी तुम्हारी चिंता है उसकी, उसका जो समाधान है वो सिर्फ यीशु के पास है। सो Deuteronomy 8:17-18, गॉड वॉट अबाउट माई हार्ड वर्क, वॉट अबाउट माई एफर्ट्स? और कहीं ऐसा ना हो कि तू सोचने लगे कि यह संपत्ति मेरी ही सामर्थ और मेरी ही बल भुजबल से मुझे प्राप्त हुई, परंतु तू अपने परमेश्वर यहोवा को स्मरण रखना, क्योंकि वही है जो तुझे संपत्ति प्राप्त करने का सामर्थ इसलिए देता है कि जो वाचा उसने तेरे पूर्वजों से समाप्त खाकर बांधी थी उसको पूरा करे, जैसा आज प्रकट है। सो यू मे से टू योरसेल्फ, माय पावर एंड द स्ट्रेंथ ऑफ माय हैंड्स हैव प्रोड्यूस्ड दिस वेल्थ फॉर मी। आप कहोगे प्रभु से कि मेरे ताकत से, मेरे बल से मैंने ये धन इकट्ठा किया है, पर प्रभु बोलता है रिमेंबर द लॉर्ड योर गॉड, अपने परमेश्वर को याद करो, क्योंकि वो है जो तुम्हें ये धन प्राप्त करने की क्षमता देता है। The ability God gives you, hard work करो, no problem, but unless that ability is not given by God, it's not going to be fruitful. You need to have the hand of God over everything. सारे चीजों में परमेश्वर के हाथों का होना जरूरी है। Now second way of eliminating worry is repent, क्षमा पाना प्रभु से for all the times that you leaned upon your own understanding. सारे चीज़ों में जब भी आपने खुद के बल पर, खुद के क्षमता पर विश्वास रखा है और प्रभु पर विश्वास नहीं रखा है, उस बात पर आप प्रभु से क्षमा मांगिए। When you realize कि आप अकेले से कुछ नहीं हो, तब आपको ये पता चलेगा प्रभु ही खुद में सब कुछ है।
God is everything within himself, in himself. So you do not have to worry about it anymore. Proverbs 3:5-6 says, commit yourself and all your ways to the Lord and don't lean upon your own understanding. खुद के क्षमता, खुद के बुद्धि पर बिल्कुल भी विश्वास मत करो. और जब आपको तब पता चलेगा कि प्रभु आपके साथ है और सारे चिंताओं को वो दूर कर रहा है. Now the next one is looking to Jesus. यीशु मसीह की ओर देखना. Another way to remove your worry, चिंता को मिटाना, is looking to Jesus. Can we please read Hebrews 12? Verse 1 and 2. इस कारण जबकि गवाहियों का ऐसा बड़ा बादल हमको घेरे हुए है, तो आओ हर एक रोकने वाली वस्तु और उजलाने वाली पाप को दूर करके वह दौड़ जिससे हम दौड़ना है धीरज से दौड़े और विश्वास के कर्ता और सिद्ध करने वाले यीशु की ओर ताकते रहे, जिसने उस आनंद के लिए जो उसके आगे धरा था लज्जा की कुछ चिंता ना करके क्रूस का दुख सहा और सिंहासन पर परमेश्वर की दाहिने जा बैठा. Verse 2 says we have to look to Jesus. यीशु मसीह की ओर देखना है. जब हम यीशु मसीह की ओर देखते हैं, हम हमारे सर्कमस्टांसेस की ओर नहीं देखते हैं. हमारे जो सिचुएशंस है, जो कुछ भी हो रहा है हमारे साथ, हम उसे नहीं देखते हैं, हम सिर्फ यीशु पर फोकस करते हैं. तो गॉड, लॉर्ड जीसस इज़ द परफेक्टर ऑफ आर फेथ. अगर आपको ऐसा लग रहा है कि मेरे अंदर विश्वास नहीं है ज़्यादा, परमेश्वर मेरे अंदर नहीं है वो विश्वास, आपको वो एक्नॉलेज करना है कि आपके अंदर वो नहीं है. तब जाके परमेश्वर आपको उस विश्वास से भरेंगे जब आप सिर्फ उसकी ओर देखते हो. When you look at Jesus, God will fill you with that faith because He is the author and the perfecter of faith. वो आपके विश्वास को पूरा बनाता है. तो अगर आपको लग रहा है कि मेरा विश्वास कम है परमेश्वर की ओर और इसी कारण मैं चिंता करता हूँ, तो यीशु मसीह की ओर देखो, उसके तरफ देखो, क्योंकि जो उसने हमारे लिए किया है वो एक बहुत बड़ी चीज़ थी. जब वो क्रूस पर गया परमेश्वर, तब उसने अपने खुद के लज्जा की फिक्र नहीं की, उसकी चिंता नहीं की, परंतु वो उसकी ओर देख रहा था, वो दिन की ओर जब हम सब को लेने वो यहाँ पर आएगा, हम सब को लेकर जाएगा अपने पास. परमेश्वर ने उस दिन की ओर देखा और उन्हें पता था कि वो हमारे लिए जो दाम चुका रहे, जो द प्राइस दैट ही वॉज पेइंग फॉर अस. और रोमन्स 5:8 says that while we were still sinners, Christ died for us. जब हम पापी थे उस समय परमेश्वर यीशु मसीह हमारे लिए, जब हम while we were still sinners, Christ died for us. जब हम पापी थे तब यीशु मसीह हमारे लिए मरे. उन्होंने अपने प्रेम को इस प्रकट दर्शाया कि जब हम पापी थे वो हमारे लिए मरे. तो पापी थे, अल्पविश्वासी थे, फिर भी परमेश्वर ने अपनी जान हमारे लिए दी. तो इस कारण इस बात को हमेशा ध्यान रखते, जब भी आप ट्राई कर रहे हो कि गॉड टुडे आई वॉन्ट टू ग्रो मोर इन योर फेथ, ये डिसीजन आपको लेना है कि विश्वास में मुझे बढ़ना है, चिंता मुझे नहीं करना है. बिकॉज क्या आपको चिंता में रहना पसंद है? क्या आपको पसंद है कि आप रात को 2-3 बजे तक जागे हो, चिंता कर रहे हो भविष्य के बारे में? ये फीलिंग आपको पसंद है क्या? डेफिनेटली नॉट. किसी को भी नहीं पसंद है. तो क्या आपको वो चिंता से निकलना है? क्या आपको वो परमेश्वर का शांति चाहिए? दैट सरपासेस ऑल अंडरस्टैंडिंग. वो शांति को ना कोई समझ नहीं सकता. ऐसा कि चाहे जो बुरी चीज़ हमारे साथ हो, फिर भी वो प्रभु की शांति हमारे अंदर बनी रहे. तो अगर ये आपके जीवन में, ऐसे जीवन को आप जीना चाहते हो, सो दैट इज़ व्हेन यू हैव टू लुक टू जीसस, बिकॉज ही इज़ द फाउंडर एंड परफेक्टर ऑफ योर फेथ. देन द थर्ड थिंग इज़ एलिमिनेटिंग डाउट्स एंड एक्सक्यूजेस. आपको जो भी आपके एक्सक्यूजेस है, आपका जो भी डाउट है, आपको वो सब निकालना है. James 1:6 says, but let him ask in faith with no doubting, for the one who doubts is like a wave of the sea that is driven and tossed by the wind. आप हमेशा जो भी आपके circumstances होते हो उसके ऊपर आपका happiness depend होता है, आपका आनंद उस पर depend होता है. जब सब कुछ ठीक चल रहा है, बैंक भरा हुआ है, बच्चे आपकी बात मान रहे हैं, सब कुछ ठीक चल रहा है, everything is going good, तभी आपका life
प्रभु कितने अच्छे प्रभु हो आप ब्रदर, आपको पता है आज मेरे साथ क्या हुआ, प्रभु इतने अच्छे हैं, इतना अच्छा अच्छा काम किया प्रभु ने मेरे लिए, गॉड इज सो गुड। इससे मतलब यीशु को फॉलो करने के बाद मेरा पूरा जीवन बदल गया। आप सबको ये टेस्टिमनी जाके देते हो कि ये कब करते हो, जब आपके साथ सब कुछ अच्छा हो रहा है, कोई आपको चिंता नहीं है, लाइफ इज गुड, फुल ऑफ हैप्पीनेस, जॉय, बस ऐसा लग रहा है कि आज प्रभु आप आ जाओ, मुझे ले जाओ, आज बस यही है, मैं इतनी खुश हूँ, बस एवरीथिंग इज गुड, आई हैव नो लैक, मेरे जीवन में कोई कमी नहीं है। और फिर अ लिटिल इनकन्वीनियंस हैपेंस, थोड़ा बहुत यहाँ वहाँ हो गया, आपका कैब लेट हो गया, आप चर्च लेट आए, कुछ भी हो सकता है, एंड देन यू आर कॉन्स्टेंटली वरिड कि यार गॉड ये क्यों किया आपने मेरे साथ, ऐसा क्यों किया, सब कुछ तो अच्छा चल रहा था, सडनली अभी सब कुछ खराब हो गया, वाई लाइक दैट, वाई आपका विश्वास प्रभु पे सिर्फ आपके सर्कमस्टांसिस पे डिपेंड होता है। जब सब कुछ अच्छा चल रहा है आप प्रभु पे विश्वास रखते हो, जब सब कुछ अच्छा नहीं चल रहा है तभी बाइबल भी पढ़ने का मन नहीं करता है। आप लोग सोचते हो नहीं नहीं प्रभु आज नहीं, बस मेरे को छोड़ दो, आज मेरे को नहीं, मेरे को आपके वचन में ध्यान ही नहीं देना, क्योंकि यू स्टार्ट ब्लेमिंग गॉड, क्योंकि आपने मेरे साथ ये किया, आपने मेरे साथ वो किया, तभी आपका फेथ कहाँ जाता है। When are you able to say God is good when your bank account is zero? Are you able to say that God is good when nothing is happening as per your wish? क्या आप ऐसे कह सकते हो प्रभु को कि प्रभु तू भला है, जब आपके आजू बाजू में कुछ ठीक नहीं हो रहा है, कुछ भी नहीं, zero, nothing like you want is happening. At that time it is tough to say that God you are good. And at that time a voice comes to your head. It's like Job's wife, Job की पत्नी के जैसे, Job 2:9 says, उसकी पत्नी ने बोला, डू यू स्टिल होल्ड फास्ट टू योर इंटेग्रिटी, कर्स गॉड एंड डाई। इमेजिन द कंडीशन ऑफ जॉब, नो चिल्ड्रेन, नो फैमिली, नो सर्वेंट्स, नो रिचेस, सब कुछ छीन लिया गया उससे, और तभी ऑब्वियसली द नेचुरल रिएक्शन इज यू वरी, यू क्राई, आप बहुत दुख में हो जाते हो, आप इतना सोचते हो कि नहीं बस आज से मुझे प्रभु नहीं चाहिए। लेकिन जॉब 2:9 तब या उसकी पत्नी ने उससे आकर कहा, डू यू स्टिल होल्ड फास्ट टू योर इंटेग्रिटी, तब उसकी स्त्री उससे कहने लगी, क्या तू अब भी अपने खराई पर बना है, परमेश्वर की निंदा कर और चाहे मर जाए तो मर जा, कर्स गॉड एंड डाई, योर सर्कमस्टांसिस टेल यू जब कुछ ठीक नहीं चल रहा है, कर्स गॉड एंड डाई, वॉट इज द पॉइंट ऑफ फॉलोइंग जीसस, वैसे भी कुछ अच्छा नहीं हो रहा है। एंड एट दैट टाइम कैन योर आंसर बी वर्स 10 which says उसने उससे कहा, तू एक मूर्ख स्त्री की सी बातें करती है, क्या हम जो परमेश्वर के हाथ से सुख लेते हैं दुख ना ले, इन सब बातों में भी आयुब ने अपने मुंह से कोई पाप नहीं किया। Say to your circumstances, you speak as one of the foolish circumstances speak. Shall we indeed accept good from God and shall we not accept adversity? क्या हम परमेश्वर के हाथ से सिर्फ सुख लेते रहे और दुख नहीं ले? क्यों तब परमेश्वर बुरा परमेश्वर बन जाता है और हम चिंता में डूब जाते हैं? तभी भी परमेश्वर भला है जब चीज़ें ठीक से नहीं जा रही है, जिंदगी ऐसा लग रहा है कोई मतलब नहीं है, तभी भी परमेश्वर भला है, क्योंकि आप एक जिंदा परमेश्वर की आराधना करते हो। वो ऐसा परमेश्वर नहीं है जो चेंज होता है, वो परमेश्वर झूठ नहीं बोलता है, वो परमेश्वर कभी बदलता नहीं, वो परमेश्वर कभी सोता नहीं, पूरे टाइम उसके नज़र आप पर ही है, आपके सिचुएशन पर है। सो इन ऑल दिस जॉब डिड नॉट सिन विथ हिज लिप्स। कैन यू पुट योर नेम इंस्टेड ऑफ जॉब एंड से दैट इन ऑल दिस श्रुति डिड नॉट सिन विथ हर लिप्स, इन ऑल दिस प्रेमा डिड नॉट सिन विथ हर लिप्स, बिकॉज वो एक जब विश्वास आ जाता है, जब हम प्रभु चाहे कुछ भी हो जाए वी स्टिल से गॉड इज गुड, प्रभु भला है, सदा के लिए भला है, तुम्हारे साथ कुछ अच्छा बुरा हो रहा है उससे प्रभु अच्छा बुरा नहीं बनता, प्रभु पहले से ही इज इननेटली गुड, देयर इज नथिंग बैड अबाउट हिम एंड गॉड इज गुड। तो व्हेन जॉब ने ये कहा कि क्या हम परमेश्वर के हाथ से सुख लेते हैं दुख ना ले, क्या इसमें कोई वरी दिख रहा है, कोई डाउट लग रहा है, कोई चिंता दिखाई दे रही है? जो सिचुएशन में था उसमें भी इतने कॉन्फिडेंस से उसने बोला कि जो हम सुख ले सकते हैं तो हम दुख क्यों नहीं ले सकते। आई वॉन्ट दिस टू बी वन ऑफ द मेन मोटोज ऑफ आर लाइफ,
that when something good happens, God is good. But when even when something bad happens, God is still good. प्रभु फिर भी भला है. तुम्हारे चीज़ों से कुछ नहीं होता, परंतु परमेश्वर फिर भी भला है. सो वेन एवर समथिंग डजन हैपन एज पर योर विल, जैसे आपको चाहिए नहीं होता, रिमेंबर टू से शैल वी रिसीव गुड फ्रॉम गॉड एंड शैल वी नॉट रिसीव ईविल. डजेंट मैटर, बिकॉज यू नो दैट ऑल थिंग्स वर्क आउट फॉर गुड फॉर दोज हु लव गॉड. एवरीथिंग विल वर्क आउट फॉर योर गुड वेन यू लव गॉड एंड आर कॉल्ड अकॉर्डिंग टू हिज पर्पज. एंड द नेक्स्ट थिंग इज हाउ टू एलिमिनेट वरी इज ह्यूमिलिटी अमिड द टेस्टिंग. जब आपके साथ जो टेस्टिंग पीरियड चल रहा है उसमें भी आप नम्र रहते हो. Ephesians 2:8 says, "For by grace you have been saved through faith, and this is not your own doing, it is the gift of God." Remember that you can still be humble and still be a warrior. आप नम्र भी हो सकते हो और एक योद्धा भी हो सकते हो. Ephesians 6:16. और उन सब के साथ विश्वास की ढाल लेकर स्थिर रहो, जिससे तुम उस दुष्ट के सब जलते हुए तीरों को बुझा सको. Above all, taking the shield of faith with which you will be able to quench all the fiery darts of the wicked one. I'd like to believe that one of the fiery darts, वो दुष्ट के जो darts आते हैं, unbelief and doubt. When we like मैंने पहले mention किया कि जब हम परमेश्वर से कहते हैं कि मुझ when you're not trusting God, when you're worrying, you're telling God that I don't trust you. When you're trusting on your own self, जब आप खुद पर विश्वास करते हो, आप परमेश्वर से कहते हो कि परमेश्वर मुझे आप पर विश्वास नहीं है. पर यहाँ पर परमेश्वर God is calling us to be a warrior, like a warrior who puts on his shield of faith. वो विश्वास का ढाल लेकर जब हम चलते हैं तो सारे शैतान के जो भी काम होते हैं उस पर भी हम कह सकते हैं कि प्रभु फिर भी भला है और मैं चिंता नहीं करूँगा. वरी इज़ नॉट योर पोर्शन चर्च, वरी इज़ नॉट योर पोर्शन, वरी इज नॉट गोइंग टू टेक यू एनीवेयर. द बाइबल सेज डोंट बी एंक्शियस अबाउट एनीथिंग, इंस्टेड प्रे अबाउट एवरीथिंग. चिंता मत करो, बट इंस्टेड सब्स्टिट्यूट इट विथ प्रेयर. एवरी टाइम यू आर वरीड, प्रे. एवरी टाइम यू आर डाउटिंग गॉड, प्रे. And praying is not like you constantly like, oh God, I want to pray, but I'm not able to. A simple, silent prayer in your heart, a small word, एक छोटी सी बात वचन आप प्रभु को बोलते हो, वो भी एक बहुत सामर्थी prayer है. बहुत ज़्यादा उस prayer में भी बहुत power है, क्योंकि जो आप स्थिति से गुजर रहे हो उसमें, उस स्थिति से निकल कर आपने वो प्रार्थना की है, तो क्या प्रभु वो नहीं सुनेगा? अभी तक आप सोचिए, जो भी चीज़ों के बारे में आप पहले चिंता करते थे, लाइक मे बी 5 years ago, 10 years ago, क्या वो सॉर्ट हो गया है? थोड़ा बहुत तो ठीक हो गया है वो सिचुएशन. तो वरी करके हमने वो सिचुएशन को नहीं चेंज किया है, हमने सिर्फ हमारे खुद के सेहत को बिगाड़ा है. वरी विल नॉट चेंज योर सिचुएशन, रिमेंबर दैट. उससे कुछ होगा नहीं, सिर्फ वो चीज़ जो वरी करते हो, सब्स्टिट्यूटेड विद प्रेयर एंड फेथ इन गॉड. एंड Remember that every time you choose faith over worry, you are becoming a more experienced and better warrior of God. जबी भी आप चिंता के जगह परमेश्वर की उपस्थिति को सीख करते हो, जब आप परमेश्वर की उपस्थिति पर जाते हो और उस चिंता को अपने मन से निकालते हो, आप एक और बहुत experienced योद्धा बन रहे हो प्रभु के लिए. And those big darts, whatever the evil one throws at you, they will not matter anymore because you know how big your God is. Now, you know the example of David. So, you know the reason why Goliath's size didn't matter to David at all. वो गोलायत का जो इतना बड़ा शरीर था, उससे ना David को कुछ tension नहीं हुआ. Why? Because he knew how big the God of Israel is, and that is why the massive size of Goliath did not matter to him. जब आप परमेश्वर के बहुत महान कार्य को जानते हो, आपको ये पता चल जाता है कि आपके प्रॉब्लम्स ना उसके सामने कुछ भी नहीं है. तो 1 Samuel 17:26. Here we talk about how David's confidence was God.
दासों से जो उसके आसपास खड़े थे पूछा, जो उस फिलिस्ती को मार के इजरायलियों की नाम धराई दूर करेगा उसके लिए क्या किया जाएगा? वह कतना रहित फिलिस्ती क्या है कि जीवित परमेश्वर की सेना को ललकारे? David said, "For who is this uncircumcised Philistine that he should defy the armies of the living God?" दाऊद ने पुरुषों को उसके आसपास खड़े हो पूछा, जो उस फिलिस्ती को मारने इज़राइल की नामधराई दूर करेगा, उसके लिए क्या किया जाएगा? यह खतना रहित फिलिस्ती क्या है? Confidence देख रहे हो आप? यहाँ पे उसके धाड़स को देखो. David looked at the Philistine and the size of the Philistine did not matter to him. दाऊद ने जो फिलिस्तियों को देखा तो फिलिस्तियों के क्रमांक को देखकर बिल्कुल वो नहीं घबराया. Instead, David said to Saul in verse 32, "Let no man's heart fail because of him. Your servant will go and fight with this Philistine." तो वहाँ पर हम देखते हैं कि उसके बदले में दाऊद ने फिलिस्तियों से क्या कहा? वहाँ पे दाऊद ने साउल से क्या कहा कि दाऊद ने शाउल से कहा कि किसी मनुष्य का मन उसके कारण कच्चा ना हो, तेरा दास जाकर उस फिलिस्ती से लड़ेगा. Where did he get this courage and confidence from? तो ये धाड़स और ये कॉन्फिडेंस उसे कहाँ से मिला? You remember all the times that David fought the lion, he fought the bear. आपको याद है हर समय जब दाऊद ने लड़ाई की सिंह के साथ में या भालू किसी से? At that time, there were discouraging words against him. उस समय जरूर कुछ निराशित शब्द उसने सुनाई पड़े. Especially in verse 33, where Saul responds, "You are not able to go against this Philistine to fight with him, for you are but a youth, and he has been a man of war from his youth." खास करके 23 वचन में हम देखते हैं कि शाउल ने दाऊद से कहा, "तू जाकर उस फिलिस्ती के विरुद्ध नहीं युद्ध कर सकता, क्योंकि तू तो लड़का ही है और वह लड़कपन ही से योद्धा है." And after that, in verse 37, David responded, "The Lord who delivered me from the paw of the lion and from the paw of the bear will deliver me from the hand of this Philistine." और 27 वचन में हम देखते हैं कि दाऊद ने कहा कि यहोवा जिसने मुझे सिंह और भालू दोनों के पंजे से बचाया है, वो मुझे उस फिलिस्ती के हाथ से भी बचाएगा. शाऊल ने दाऊद से कहा, यहोवा मेरे तेरे साथ रहे. So David demonstrated in all humility. यहाँ पर हम देखते हैं कि दाऊद ने पूरे नम्रता दीनता के साथ किया. That his strength and confidence comes from the Lord alone. ये बताते हुए कि उसका बल और उसका ताकत केवल यहोवा की ओर से आती है. Every time you're surrounded by your worries, जब भी आप अपने चिंताओं से घिरे हुए रहते हैं, remember Proverbs 3:26. हमेशा याद रखे नीति वचन 3:26. For the Lord will be your confidence and will keep your foot from being caught. क्योंकि यहोवा तुझे सहारा दिया करेगा और तेरे पांव को फंदे में फंसने न देगा. When the Lord will be your confidence, यानी यहोवा तेरा सहारा होगा. When the Lord is your confidence, और जब यहोवा तेरा सहारा बन जाता है, when the Lion of Judah is backing you, यानी यहोदा का सिंह आपके पीठ पीछे है, at that time your circumstances and your worries will really take a back seat. और उस समय आपकी परिस्थितियाँ पीछे हट जाएगी. Because you need to know that the King of the Universe is with you. क्योंकि ये पूरे भूमंडल के जो राजा है वो आप जान पाएंगे कि वो मेरे साथ में है. एंड द लास्ट पॉइंट अबाउट हाउ टू एलिमिनेट वरी इज टू बिल्ड अ रिलेशनशिप विद जीसस. और ये अंतिम मुद्दा आपकी चिंताओं को कैसे दूर भगाना है, वो यीशु मसीह के साथ में रिश्ता जोड़ने के द्वारा ही प्राप्त होता है. So I have found that one of the best remedies for worry is finding comfort in the presence of Jesus. तो मैंने ये पाया है कि अगर आपने चिंताओं को मिटाना है या दूर करना है तो सबसे अच्छी बात है कि यीशु मसीह के करीब आना. So there were times where especially when I had like a big exam coming up. और खास करके एक ऐसे कुछ समय मेरे जीवन में आए
जहाँ पे कभी कभी मेरी बड़ी बड़ी एग्जाम्स होती थी. At that time, I used to get so anxious. और तभी मैं बहुत ही व्याकुल हुआ करती थी. So much so that my hands started shivering. इतना कि मेरे हाथ भी कांपना शुरू. My heart used to beat very fast. और दिल ज़्यादा धड़कना शुरू हो जाता. And I used to go completely blank for a few minutes. और कुछ समय के लिए ऐसे लगता कि कोई जान नहीं है. At that time, you know, God had reminded me of this verse in the Bible. और उस समय प्रभु ने ये वचन के द्वारा मुझे याद दिलाया था. Psalm 94 verse 19. भजन संहिता 94:19. When anxiety was great within me, your consolation brought great joy to my soul. जब मेरा मन में बहुत सी चिंताएं होती है, तब हे यहोवा, तेरी दी हुई शांति से मुझको सुख होता है. हमारी शांति से हमको सुख होता है. हम यहोवा की दी हुई शांति से हमें सुख मिलता है. Man. हम पूरी दुनिया में, वी कैन गो ऑल अराउंड द वर्ल्ड ट्राइंग टू सीक पीस. हम पूरे दुनिया में जा सकते हैं पूरे शांति की खोज में. यू आर कॉन्स्टेंटली वरीड, सो यू कॉल अप योर फ्रेंड. और आप बहुत ही चिंतित है, लगातार चिंतित है, तो अपने दोस्त को, मित्र को फोन करते हो. एंड यू आर लाइक, अरे आई एम सो वरीड, आई एम सो स्ट्रेस्ड. और कहते हो कि मैं बहुत ही चिंतित हूँ, मैं बहुत स्ट्रेस्ड हूँ. विल योर फ्रेंड बी एबल टू सॉल्व योर प्रॉब्लम्स? क्या आपके दोस्त आपकी चिंताओं को या आपके प्रॉब्लम्स? मे बी टू अ डिग्री दे माइट बी एबल टू हेल्प. शायद थोड़ा कुछ कर सकते हैं. बट विल द पीस कम आउट ऑफ इट? क्या उसके द्वारा आपको शांति प्राप्त होगा? दैट पीस ओनली कम्स फ्रॉम गॉड. लेकिन वो शांति केवल परमेश्वर ही दे सकता है. और वो परमेश्वर की शांति कहाँ मिलेगी? Where will you get this peace of God? In the presence of Jesus. यीशु की उपस्थिति. In the scriptures. वचनों के द्वारा. Every time you are worried, God is like, why don't you open the Bible? हर बार जब आप चिंतित होते, तो प्रभु कहता है कि तुम अपने पवित्र शास्त्र को क्यों नहीं खोलते? Just simply open it. Just literally open it for once in your life. Open the Bible when you are worried. केवल उसे खोलो, कम से कम जिंदगी में एक बार तो अपने बाइबल को खोलें. And you will realize the key to all your worries. तो आपको पता चलेगा कि आपकी चिंताओं की सारी कुंजी कम्स फ्रॉम सीकिंग रेफ्यूज इन द ट्रायून गॉड. तो वो परमेश्वर में अपने आप को पाने के द्वारा ही, त्रैक ईश्वर में अपने आप को पाने के द्वारा प्राप्त होती है. हैव यू ऑल नोटिस दिस वन थिंग? क्या आपने इस बात को गौर किया है? एवरी टाइम यू शेयर अ टेस्टिमनी, हर बार जब आप कोई अपनी गवाही को बांटते हैं. वी हैड हेतल एंड अलीशा कमिंग अप हियर टू शेयर देयर टेस्टिमनीज. और जैसे अलीशा आई थी, अपनी गवाही को शेयर कर रही थी. At that time, we saw about how it had changed their life, and it encouraged us too. और हमने देखा कि कैसे उसकी जीवन उस समय बदल गया, और उसके द्वारा हम बहुत ही encouraged भी हुए. At that time, when we are testifying, at that time we also remind our souls, we remind ourselves about the marvelous works of God. और जब भी हम गवाही देते, तो अपने आप को, अपने हमारे प्राण को भी हम याद दिलाते कि परमेश्वर के कार्य कितने ही अद्भुत हैं. Matthew 6:25-33. Can we please read? And I want you all to specially focus on verse 27. Matthew 6:27. Yeah. 25 to 33. Okay. Matthew 6:25-23 हम पढ़ेंगे, लेकिन अधिकतर मैं चाहती हूँ कि सब लोग आप ध्यान दें इस 23 वचन के ऊपर. आइए हम पढ़ते हैं. इसीलिए मैं तुमसे कहता हूँ कि अपने प्राण के लिए यह चिंता न करना कि हम क्या खाएंगे और क्या पिएंगे, और न अपने शरीर के लिए कि क्या पहनेंगे. क्या प्राण भोजन से और शरीर वस्त्र से बढ़कर नहीं? आकाश की पंछियों को देखो, वो न बोते हैं, न काटते और न खाते, खत्तों में बटोरते हैं, फिर भी तुम्हारा स्वर्गीय पिता उनको खिलाता है. क्या तुम नहीं उनसे अधिक मूल्य नहीं रखते? तुम में कौन है जो चिंता करके अपने आयु में से एक घड़ी भी बढ़ा सकता है? That's it. Which of you by being anxious can add a single hour to his span of life? But instead you might reduce your lifespan by worrying constantly. अपने आयुष को कोई भी चिंता करके बढ़ा नहीं सकता, लेकिन वो घट सकता है जरूर. And the key to this is Matthew 6:33. और इस वचन के मुख्य वचन यह
23वें पद में हम पाते हैं that seek first the kingdom of God and his righteousness and all these things will be added unto you. इसलिए पहले तुम परमेश्वर के राज्य और उसकी धर्म की खोज करो तो ये सब वस्तुएं भी तुम्हें मिल जाएंगी. Does the Bible say worry first? क्या पवित्र शास्त्र ऐसा कहता है पहले तुम चिंता करो? It says seek first the kingdom of God. वचन कहता है कि पहले तुम परमेश्वर की राज्य की खोज करो. We worry first. हम क्या करते हैं पहले चिंता करते हैं. And then we seek God. और फिर हम प्रभु की खोज करते हैं. So why don't we change this order today, church? तो कलीसिया आज क्यों ना इस में कुछ अदली बदली करते हैं. Let's try to seek first. आइए प्रभु की खोज पहले करें. And I'm telling you, you will not have to worry at all. मैंने तुम्हें बताती हूँ कि यानी तुम्हें कोई चिंता करने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी फिर. So let's try, you know, let's attempt not to trivialize what God did for you on the cross. तो यानी प्रभु ने यीशु मसीह ने जो तुम्हारे लिए क्रूस पे किया उसके लिए इतने ज़्यादा अपने आप को दुख या कष्ट न करें. By placing unbelief before faith. लेकिन विश्वास को आगे बढ़ाएं. Whenever worry strikes. जब भी आपको कोई चिंता हमला करता है. Look at the cross. क्रूस की ओर देखें. It is the greatest evidence of the lengths that God can go for you. आप देख पाएंगे कि जो प्रभु ने आपके लिए क्रूस पर किया है वो सबसे बड़ा एक सबूत है और उससे अधिक बढ़कर और कुछ भी नहीं है. And let's just conclude with this last verse, which is Romans 15:13. It's very easy for me to come here and say, "Don't worry, please, don't worry, church." ये वचन के द्वारा मैं अंत करना चाहूँगी. हाँ, ये तो बहुत ही आसान बात है खड़े रहके यहाँ कहना कि कलीसिया चिंता मत करो. But I am not telling you not to worry on your own. लेकिन मैं कहती हूँ कि अपने खुद की चिंता, खुद की बातों को सोचो मत. All of John 15 says that without me you can do nothing. देखो योहन्ना का 15 क्या कहता है कि मेरे बिना तुम कुछ भी नहीं कर सकते. You can't even not worry without Jesus. देखो यीशु के बिना भी आप चिंता नहीं कर सकते हैं. You need Jesus to not worry. तो आपको यीशु की जरूरत है यदि आप चिंता नहीं करना चाहते हो. So let's read Romans 15:13. तो आइए रोमियो का 15:13 पढ़ेंगे. May the God of hope fill you with all the joy and peace in believing, so that by the power of the Holy Spirit you may abound in hope. परमेश्वर जो आशा का दाता है तुम्हें विश्वास करने में सब प्रकार के आनंद और शांति से परिपूर्ण करे कि पवित्र आत्मा की सामर्थ से तुम्हारी आशा बढ़ती जाए. When the Holy Spirit is with you, देखो जब पवित्र आत्मा आपके साथ में है. When Jesus is with you, जब यीशु आपके संग है. And when the Heavenly Father is with you, और जब स्वर्ग के पिता आपके साथ में है. You leave no room for worry. तो यानी चिंता के लिए कोई जगह ही नहीं है. So let's all stand up in the presence of God. आइए प्रभु की उपस्थिति में खड़े रहते हैं. Let's make this simple prayer today. Please repeat after me. आइए एक छोटी सी एक साधारण प्रार्थना करेंगे. सब मेरे पीछे इस प्रार्थना को दोहराएंगे. श्रुति के पीछे आप लोग दोहराएं. Lord Jesus, we cannot worry we keep worrying on our own strength. We keep worrying because we are depending on our own strength. So God, today we say that we cannot do anything without you. And instead, we look to you. And we ask you to fill us with the joy that never ends. With the peace that surpasses all understanding. Which comes through your Holy Spirit.